and perform the ritual. Now Mangala Charan, it is done for Mangal. Ya Kundindu Tushar Har Dhavala, Ya Shubhra Vastavrata, Ya Veeda Vardanda Manditkara, Ya Shweta Padmasana, Ya Brahma Chit Shankara Prabhitibhi, Devai Sada Vandita, Sama Patu Saraswati, Bhagavati Nishesh Jadyapaha. Now, I would like to invite Suruchi, Sushmita and Kavita for Kulgeet. Please come. मधुर मनोहर अतीव सुंदर ये सर्व विद्या की राजधानी की राजधानी मधुर मनोहर अतीव सुंदर ये सर्व विद्या की राजधानी राजधानी ये तीनों लोकों से न्यारी काशी सुज्ञान धर्म और सत्य राशि बसी है गंगा के रम्य तट पर ये सर्व विद्या की राजधानी राजधानी नए नई है ये ईट पत्थर है विश्वकर्मा का कार्य सुंदर रचे है विद्या के भव्य मंदिर ये सर्व सृष्टि की राजधानी राजधानी यहाँ की है ये पवित्र शिक्षा की सत्य पहले फिर आत्मरक्षा के हरिश्चंद्र थे यहीं पर ये सत्य शिक्षा की राजधानी राजधानी व वेद ईश्वर की सत्य वाणी बने जिन्हें पढ़ के ब्रह्म ज्ञानी थे व्यास जी ने रचे यहीं पर ये ब्रह्म विद्या की राजधानी राजधानी व मुक्ति पद को दिलाने वाले सुधर्म पथ पर चलाने वाले यही फले फूले बुद्ध शंकर ये राज ऋषियों की राजधानी राजधानी सुरम्य धाराएं वरुणासी नहाए जिनमें
भला हो कविता का क्यों न आकर ये वाग विद्या की राजधानी राजधानी विविध कला अर्थ शास्त्र गायन गणित खनिज और शरीर रसायन प्रवीति प्राति कामेंद्र सुंदर ये विश्व विद्या की राजधानी राजधानी यह मालवीय जी की देश भक्ति ये उनका साहस ये उनकी शक्ति यह मालवीय जी की देश भक्ति ये उनका साहस ये उनकी शक्ति प्रकट हुई है नवीन होकर ये कर्म वीरों की राजधानी राजधानी मधुर मनोहर अतीब सुंदर ये सर्व विद्या की राजधानी राजधानी मधुर मनोहर अतीब सुंदर ये सर्व विद्या की राजधानी राजधानी। थैंक यू सो मच सुरुचि सुष्मिता एंड कविता। नाउ आई रिक्वेस्ट प्रोफेसर दुर्गेश चौधरी सर टू ऑनर तिवारी सर विद शॉल एंड फ्लावर्स। Now, first of all, let me give a brief introduction, all of the dignitaries. The guest of honor of this seminar is Dr. Keval Naik, former head Department of Sanskrit from 2017 to 2019, former head Indological Studies from 2019 to 2021, and currently head Department of Indology, Mahatma Gandhi Institute, Mauritius. He has completed his higher education from University of Mauritius. He has around 20 years of teaching experience. He has published internationally in double-blind peer-reviewed journal, namely Global Scholars Journal of Social Sciences and Journal of East-West Thought, California, USA. He was nominated by the Minister of Arts and Culture since 2018 in the Executive Council of the Sanskrit Speaking Union, and currently he is the secretary of that union. Next to the speaker of the seminar is Professor D.N. Tiwari, sir, former head Department of Philosophy and Religion, Banaras Hindu University. His area of philosophical interest is philosophy of language, especially Bhartri's philosophy. He has authored a number of books. He has published more than 130 papers in reputed international and national journals of philosophy. Next, the president of this seminar is Professor Raghunath Ghosh sir, former professor and head Department of Philosophy, University of North Bengal, Darjeeling. His area of philosophical interest is Navvinyay, Advaita Vedanta, Buddhism, Indology, Ethics, Classical and Modern Indian Philosophy, and Indian socio-political philosophy. He has authored a number of books on Navvinyay, aesthetics, Buddhism, and modern Indian thought. He has published more than 300 papers in reputed international and national journals of philosophy. Now, I would like to request the head of the department, Professor Anand Mishra, sir, for welcome address. Sir, please. Thank you.
हरिओम ऑनरेबल चेयरपर्सन प्रोफेसर रघुनाथ घोष जी, गेस्ट ऑफ ऑनर प्रोफेसर केवल नायक, अवर लर्नेड स्पीकर प्रोफेसर डी एन तिवारी जी, कन्वीनर ऑफ द प्रोग्राम प्रोफेसर कल्पना यादव जी, प्रोग्राम स्टूडेंट्स कलीग्स एंड स्कॉलर्स प्रेजेंट ऑफलाइन और ऑनलाइन इन दिस सैटरडे सेमिनार, आई ऑन बिहाफ ऑफ द डिपार्टमेंट ऑफ फिलोसफी एंड रिलीजन एंड all our colleagues welcome you in this seminar. Friends, in this Saturday seminar we have today a special lecture by Professor D. N. Tiwari ji. We are really privileged that Professor D. N. Tiwari sir and Professor P.K. Mukhopadhyay, both of these scholars have accepted our invitation to deliver a few lectures as visiting professor for the session 2021-2022. We, on behalf of the Department of Philosophy and Religion and all our colleagues, welcome both these scholars. Present lecture of Professor D. N. Tiwari ji is actually in that series of visiting lecture series. Professor Tiwari is well known scholar of Bhartiyari and philosophy of language. We have already listened to him so many times. Previously, he promised that he would deliver, when in fact in Saturday seminar his previous lecture was on Dravya Samuddesh, that time he promised that he would speak later on Sambandha Samuddesh. So his lecture today would be centered on Sambandha Samuddesh. Sambandh is, I think, someone is a relation, and this relation is, I think, the most significant problem of philosophy. What is the most significant problem of philosophy? I think relation, and there are so many grounds for that. So this lecture will be very much interesting to you, I think. I welcome you, sir, in this seminar. I also welcome Professor Raghunath Ghosh ji, who is chairing the lecture today. Professor Raghunath Ghosh is renowned scholar of Navin Nyaya, Advaita Vedant, Buddhism, Indian epistemology, logic, and he has written a monumental work on Sambandh. Relation is real, a critique of Dhammakirti. That's why when we thought to organize a lecture of Professor Tiwari on Sambandh Samuddesh, we are looking about for the who could be the best person to preside that lecture. And we found that only Professor Raghunath Ghosh could preside over the lecture. So I welcome Professor Raghunath Ghosh in this lecture series as a chairperson of the seminar. I also welcome Dr. Keval Nayak, who is a
constant participant of the Saturday seminar, and he is also associated with Professor Tiwari in so many research projects. He accepted our invitation to be a guest of honor. I welcome him. I also welcome Professor D.K. Mohantaji, Professor Ganesh Prasad Das, Professor, there are so many other professors who are present here, Professor Ganesh Prasad Das, Professor D.K. Mohanta, then Professor Ismaiya Ji, and others, scholars. I welcome them all. I welcome all our colleagues, students, and friends in the Saturday seminar. Thank you. Now, I would like to call upon respected speaker of this seminar, Professor D.N. Tiwari, sir. Sir, please. ओम सम्नो मित्रः शंवरुणः सम्नो भवति अर्यमा सम्नो विष्णु इंद्रो बृहस्पति सम्नो विष्णु उरुक्रमा ओम नमो ब्रह्मणे नमस्ते वायो त्वमेव प्रत्यक्षं ब्रह्मासि त्वमेव प्रत्यक्ष ब्रह्म वदिष्यामि ऋतं वदिष्यामि सत्यं वदिष्यामि ओम तन्मावत् तद्भक्तारम् अवतु अवतु माम अवतु भक्तारम ओम शांति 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 रिस्पेक्टेड चेयरमैन ऑफ द प्रोग्राम प्रोफेसर रघुनाथ घोष Dr. Keval Nayak from Mauritius, guest of the honor of the program. Convener of the program, Kalpana Ji. Professor Durgesh Chaudhary Ji. Professor of the Department of Philosophy, this department, my colleague. The respected Dilip Kumar Mohanta Ji, Professor Taji, Gangadhar Ji, Professor Krishnaiya Ji, my friends and dear scholars, मुझे बहुत प्रसन्नता है कि हमारे यशस्वी विभागाध्यक्ष महोदय ने विजिटिंग प्रोफेसर के रूप में मुझे अपॉइंट किया और मुझे मौका दिया कि मैं अपने स्कॉलर्स के साथ अपने विचारों को साझा कर सकूं, शेयर कर सकूं। आज के इस गोष्ठी की सबसे बड़ी विशेषता है कि इसके चेयर प्रोफेसर रघुनाथ घोष हैं, जिन्होंने इस विषय पर एक पुस्तक भी लिखी है, रिलेशन इज रियल,
इन द स्टडी ऑफ द प्रमाण वाक्य ऑफ धर्म कीर्ति एंड आई हैव गॉन थ्रू द बुक. भारत में एक लंबी परंपरा रही है चिंतन की और सभी ने संबंध के बारे में चर्चा किया. संबंध कोई वस्तु नहीं है, पदार्थ नहीं है. इट इज नॉट ए रिलाटा. संबंध संबंध है, इसका प्रत्यक्ष नहीं होता है, क्योंकि वस्तुओं का प्रत्यक्ष होता है, संबंध का प्रत्यक्ष नहीं होता. तब जब संबंध का प्रत्यक्ष नहीं होता तो इसको माने तो क्यों माने, इसको माने तो सत्य माने कि असत्य माने, मिथ्या माने. ये सारी प्रॉब्लम्स केवल भारतीय ही चिंतन में नहीं, जैसे आप देखेंगे दिंगनाथ धर्म कीर्ति प्रमाण परीक्षा, तो उसके बाद आप देखेंगे नागार्जुन धर्म कीर्ति के बाद फिर आप भर्तृहरि पर आइए. इन्होंने पूरा एक चैप्टर लिखा है, चैप्टर ऑन रिलेशन, रिलेशन बिटवीन वर्ड एंड मीनिंग. क्योंकि हमको ज्ञान होता है शब्दों से, व्यवहार हमारा सारा ज्ञानपूर्वक होता है, शब्दों के द्वारा होता है. तो अगर शब्द और उसके अर्थ के बीच संबंध न हो तो शब्द से बोध नहीं हो पाएगा, व्यवहार नहीं हो पाएगा. तो पूरा का पूरा जो हमारा कम्युनिकेशन है वो सब बेसलेस हो जाएगा, उसका कोई आधार नहीं होगा. रिलेशन क्या है ये कहना थोड़ा कठिन है, क्योंकि कोई पदार्थ नहीं है. इट इज नॉट ए रिलाटा, नॉट ए रिलेटम, इट इज ए रिलेशन. तो जब कोई वस्तु नहीं है तो उसके बारे में बहुत सूक्ष्म दार्शनिक चिंतन होता है. वास्तव में ये बिल्कुल दार्शनिक विषय है, जिसे आप कह सकते हैं कि इट्स प्योर फिलॉसफी. और वेस्टर्न फिलोसफर्स ने भी इस पर काफी बहस किया है, क्योंकि उनके यहाँ भी संबंध एक फिलॉसफर्स के दिमाग की सबसे बड़ी समस्या रही है. और सभी दार्शनिकों ने, यद्यपि रिलेशन कोई वस्तु नहीं है, आप कह सकते हैं कि कोई वर्ड मीनिंग भी नहीं है, ये एक तरह से कहिए कि वर्ड भी नहीं है, लेकिन इतना प्रभावशाली होता है कि किस तरह का रिलेशन वो दार्शनिक माने उससे उसका पूरा दर्शन ही अलग अलग रूप ले लेता है, जिसकी चर्चा हम इसमें करेंगे. थोड़ा सा पाश्चात्य दर्शन के बारे में, मैं बहुत ज्ञानी तो नहीं हूं, दुर्गेश जी हैं, प्रोफेसर दुर्गेश जी, तो वो बताएंगे कि मैं सही हूं कि नहीं हूं. अब जैसे बहुत सारा लंबा इतिहास है पाश्चात्य में भी रिलेशन को लेके, पर मैं केवल कंटेम्प्रेरी को लेके चलूंगा, खास करके जो एनालिटिक फिलोसफर्स हैं, जो लिंग्विस्टिक फिलोसफर्स हैं उनको, और फिर मैं अपने विषय पर आऊंगा, ताकि आप अपनी विचार की महत्ता को, उसकी डीपनेस को यू कैन ईजिली अंडरस्टैंड कि हाउ डीप इंडियन थिंकिंग इज ऑन रिलेशन. आप देखेंगे जो रियलिस्ट हैं वो मानते हैं कि भाई ज्ञाता भी है, कॉन्शसनेस भी है, माइंड भी है और वस्तु भी है, और माइंड और वो दोनों का इंडिपेंडेंट अस्तित्व है. दे हैव बोथ बोथ द माइंड एंड द मैटर आउटसाइड द ऑब्जेक्ट्स, दे आर इंडिपेंडेंट ऑब्जेक्ट्स. वो एक दूसरे, इससे रियलिज्म चलता है. बट इफ दे आर इंडिपेंडेंट दे मस्ट बी रिलेटेड, अदरवाइज दे विल नॉट बी नोन. तो ये समस्या आई, भाई रिलेशन को तो हम प्रत्यक्ष नहीं कर सकते, वी कैन नॉट परसीव. तो अच्छा से उसकी जो एक जवाब देने का कोशिश किया कि वो रशेल ने दिया. रशेल ने बताया कि वी डू नॉट सेंस दी रिलेशंस, हमको सेंस नहीं होता है, क्योंकि सेंस तो रिलाटा का होगा, वस्तु का होगा. ये रिलेशन को वी डू नॉट सेंस दी रिलेशंस बट वी नो इट, लेकिन हम जानते हैं. कैसे जानते हैं? तो उसके लिए उन्होंने कहा कि बाय एक्वेंटेंस. उन्होंने जो नॉलेज का एक्वेंटेंस और रिलेशन डिस्क्रिप्शन ये जो भेद किया,
तो वो ब्यूटी ऑफ द एक्वेंटेंस, इफ यू वांट टू अंडरस्टैंड एक्वेंटेंस, तो आप कह सकते हैं कि वी नो द रिलेशन बट बाई नॉट बाई परसेप्शन और अदर मीन्स बट बाई एक्वेंटेंस. लेकिन उन्होंने ये नहीं बताया कि ये रिलेशन है कि ये है क्या है. इंटरनल एक्सटर्नल बताया. इसका जवाब आगे देंगे. अब विटगेंस्टाइन ने अपना स्टैंड दोनों जगह, जैसे ट्रैक्टेटस में उन्होंने दिया कि आवर माइंड कैन नो ओनली द फैक्ट्स एक्सपीरियंसेस एंड ऑल दैट वी एक्सपीरियंस इज फैक्ट. तो इफ देयर इज एनी एक्सपीरियंस दैट इज अ फैक्ट एंड द फैक्ट इज दैट विच मेक्स ए स्टेट प्रोपोजिशन ट्रू आर फॉल्स. इसमें रिलेशन क्या होगा, ये प्रॉब्लम उनके सामने आई थी. फिर ये समरी बताने के बाद लैंग्वेज और मीनिंग का रिलेशन बताएंगे. तो उन्होंने ये माना कि दोनों के बीच में रिलेशन को कैसे माना जाए. अगर हम रिलेशन को स्वीकार करते हैं कि इट इज एन एक्सपीरियंस, तो ये भी फैक्ट हो जाएगा. तो जो फैक्ट का ढेर उन्होंने बनाया है उसमें एक यह भी एक ढेर में शामिल हो जाएगा. माने ये तब रिलेशन नहीं होगा, ये भी फैक्ट हो जाएगा. दैट इज आई कैन से रिलेटेड. फिर उन्होंने रिलेशन को एट्रेटस में आकर के एक कॉमननेस है जिसको हम रिजेम्बलेंस से जानते हैं. दो चीज़ें एक साथ घटती हैं एक के बाद एक, इस तरह की चीज़ें बार बार होती हैं. तो बाई रिजेम्बलेंस वी नो दैट दे आर रिलेटेड. बादल है, बारिश बरसी, तो उनमें एक दूसरे के बाद होता है तो हम एक रिलेशन मान लेते हैं. तो फैक्ट है, वर्ल्डली फैक्ट है और हमारा प्रोपोजिशनल फैक्ट है. तो दोनों में रिलेशन होगा, नहीं होगा तो हम जान नहीं सकते. तो उसको उन्होंने इन्वेस्टिगेशंस में कॉमननेस माना. लेकिन ये कॉमननेस को हम कैसे जानते हैं, दैट इज अ प्रॉब्लम. बाद में चल के उन्होंने और भी स्टैंड बदला जिस पर बहुत नहीं जाएंगे. तो उन्होंने अगर ये देखा जाए कॉमननेस तो उन्होंने मान लिया सादृश्य की तरफ से जानते हैं. किंतु सादृश्य में दो वस्तुओं का ही बोध होता है, उनके बीच रिलेशन का बोध तो सादृश्य नहीं होता है. एक चीज दोनों चीज रहेगा तो एक चीज के सादृश्य से हम दूसरे को जानते हैं. तो आप कह सकते हैं कि फैक्ट हैं उनके सादृश्य से जानते हैं, तो ये भी एक अनुभव होगा. इट विल बी एन एक्सपीरियंस एंड इफ इट इज टेकन एज एक्सपीरियंस देन इट विल बी ए फैक्ट एंड ए फैक्ट इज नॉट ए रिलेशन. सो रिलेशन की प्रॉब्लम इस तरह से चिंतन में बना ही रहता है. हाउ टू डिफाइन, हाउ टू कंसीव द रिलेशन. फिर आगे चल करके सोशल इपिस्टेमोलॉजी कंटेक्स्ट ये सब की बात वहाँ विदेश में हुई, मैं वहाँ नहीं जाऊँगा. हमारे यहाँ जो विशेष तरह से रिलेशन की चर्चा हुई सारे शास्त्रों में देखेंगे, चाहे वो जैन हो, बौद्ध हो, न्याय, मीमांसा, वेदांत, सांख्य योग, सब दार्शनिकों ने रिलेशन पर अपना खूब जबरदस्त और उसी तरह का मत दिया जिस तरह से उस रिलेशन के आधार पर उनकी फिलॉसफी चलती है. माने ये रिलेशन बनता है उनके कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ सिस्टम के थाट के. तो मैं इसको जैसे वाक्यपदी में कोई भी ऐसा सिस्टम नहीं है प्राचलित भारतीय जी के समय तक जिसके मत को उन्होंने विश्लेषण करके यह नहीं दिखाने की कोशिश की है कि यह मत कहाँ तक संबंध की और खास करके शब्द और अर्थ के बीच संबंध की व्याख्या करता है. तो हम कुछ मतों को लेंगे क्योंकि ये
यह समुदेश, यह चैप्टर बहुत बड़ा है, 89 कारिकाएं हैं और सबको वन बाय वन चलना कठिन है, इसलिए मैंने एक कोटि बनाया है कि मैं ये बताऊं कि रिलेशन को शुरू में 18 कारिका तक वो डिफाइन करते हैं और फिर न्यायिकों के संयोग और समवाय, वैशेषिक के संयोग समवाय इसको लेते हैं, उसकी विश्लेषण करते हैं कि ये एनालाइजेस दी कंसेप्ट ऑफ रिलेशन एज इट इज एक्सेप्टेड बाय न्याय एंड वैशेषिक, और फिर आगे चल कर के वो समवाय में जो इनहरेंस, समवाय और संयोग में जो समस्याएं उठती हैं उसको पॉइंट आउट करते हैं और क्यों इसको शब्दार्थ रिलेशन के रूप में नहीं माना जा सकता, इन सब चीज़ों की व्याख्या वो करते हैं। बाद में चल कर के उसके बाद वेदांत और बौद्ध की भी चर्चा करते हैं और अंत में इस संबंध को मानने, संबंध समुदेश को लिखने का प्रयोजन भी बताते हैं। मैं एक एक पर आऊँगा लेकिन मैं शुरू करता हूँ बुद्धिज्म से, बिकॉज देर आर टू स्कॉलर्स, प्रोफेसर दिलीप पहंत एंड प्रोफेसर रघुनाथ घोष जी, दे आर एक्सपर्ट इन बुद्धिज्म, अदर स्कॉलर्स आर आल्सो देयर हु आर एक्सपर्ट्स इन बुद्धिज्म। आई डू नॉट नो मच अबाउट दी, बट अबाउट द रिलेशन व्हाट भर्तृहरि सेज आई वांट टू पुट बिफोर यू टू प्रोसीड इन माय फर्दर स्टैंड ऑन भर्तृहरि। तो आप जानते हैं कि लोक के बारे में बुद्धिज्म के स्पष्ट मत है कि लोक क्षणिक है, अनित्य है, नथिंग इज परपेचुअल हियर, सब कुछ समुत्पाद है। तो ये जो समुत्पाद है अर्थ क्रिया कारित्व के रूप में आप देख सकते हैं, कार्य कारण के रूप में आप देख सकते हैं, उसमें क्या है, अस्मिन सत इदम होती, इसके ऐसा होने पर ऐसा होता है। तो संबंध जो है अर्थ क्रिया कारित्व का है, प्रोडक्टिविटी का है, समथिंग कॉजेस एन इफेक्ट एंड द रिलेशन बिटवीन द टू इज अर्थ क्रिया कारित्व। तो भर्तृहरि कहते हैं कि इसमें एक प्रॉब्लम यह है कि जब दो चीजें सामने सामने हों तब उनमें रिलेशन की बात कराएंगे, लेकिन कारण तो है पर कार्य अभी उत्पन्न नहीं हुआ है, तो जो उत्पन्न नहीं हुआ उसके साथ जो उत्पन्न है उसका रिलेशन कैसे होगा। तो आई एम क्लियर ना, अभी कार्य को उत्पन्न होना है, दैट इज नॉट प्रोड्यूस्ड, वो उत्पन्न नहीं है और कारण है। तो अगर अस्मिन सत इदम होती ये बात लिया जाए, ऐसा होने पर ऐसा होगा, तो कार्य तो उत्पन्न नहीं है और संबंध होता है जब दो चीजें हों और दोनों के बीच में संबंध हो। एक तो उत्पन्न ही नहीं हुआ तो दोनों के बीच में संबंध की व्याख्या वो नहीं कर पाते और वो संबंध को इस तरह की रियल मानते भी नहीं है। प्रोफेसर घोष ने अपनी पुस्तक दी रिलेशन एज रियल में इस बात को बड़ी अच्छे से विश्लेषण किया है, इट्स ए गुड बुक, वेरी स्मॉल बट वेरी गुड बुक। संक्षेप में बिल्कुल बता रहे हैं, भर्तृहरि ने काफी विस्तार से किया है, मैं संक्षेप में बता रहा हूं। दूसरा शब्दार्थ को लेकर के अगर चला जाए तो भर्तृहरि ने उनके अपोहवाद का नाम तो नहीं लिया है किंतु व्यावर्तवादी ऐसा करके कुछ किया है, व्यावर्तवादी। तो अपोहवाद जिसको लेके बाद में प्रसिद्धि हुई है, तो अपोहवाद में संबंध की कैसे विशेषता होगी, क्योंकि संबंध तो होना चाहिए अपोहवाद हो या कोई बात हो, अब वो अपोह सत्य है या असत्य है ये देखना पड़ेगा। तो अपोह का मतलब ये मानते हैं, जिसे मान लीजिए हम गौ कहते हैं,
तो गौ का मतलब ये कि जितने अगौ हैं उनका व्यावर्तन हो जाता है, एक्सक्लूजन। अब ये एक्सक्लूजन को भी रिलेशन कह सकते हैं, एक्सक्लूजन भी एक तरह का रिलेशन है, एक इम्पॉर्टेंट बात हो जाएगी। और जो एक्सक्लूडेड हुआ उसका भी हम एक्सक्लूजन करते हैं, डबल निगेशन। तब बचेगा क्या भाई, तब बचेगा नाम जाति आदि जो योजना है, केवल आकार माने वो कहते हैं मिथ्या या कहेंगे नाम मात्र का, ठीक ना। तो रिलेशन इसी तरह की है, जो जो हमारा विकल्प है वो भी व्यावृत हो गया, एक्सक्लूडेड हो गया, और जो हमने देखा वो भी एक्सक्लूडेड हो गया। तो बचा क्या, तो कहा केवल कल्पना बचा, ठीक ना। तो ये काल्पनिक है रिलेशन, लेकिन ये लोक का काम करता है, बिना रिलेशन का कोई काम होगा नहीं। इसलिए लेकिन ये सत्य नहीं है, असत्य है, दैट इज नॉट ट्रू, नॉट रियल, इट इज असत्य, काल्पनिक। इसकी व्याख्या और बाद में समय मिलेगा तो करेंगे। दूसरा, अब इस स्तर पर मैं ये बता दूं कि संबंध की परिभाषा कैसे देते हैं और वो घटता है कि नहीं बुद्धिज्म पर, क्योंकि बौद्ध लोगों ने भी सारे शास्त्रों का खंडन किया है। प्रमाण वार्तिक उठा के देखिए आप, उसमें न्याय वैशेषिक वेदांत सभी के मतों का संबंध के संबंध में जितने मत हैं उनका खंडन किया है धर्मकीर्ति ने। तो संबंध की परिभाषा जानना पड़ेगा पहले। तो दो तरह से संबंध को भर्तृहरि ने परिभाषित किया है, और आपको बताएं कि धर्मकीर्ति ने भी दो तरह से लेके संबंध को व्याख्या किया है। वो क्या है कि संबंध वो है जो नित्य परतंत्र, ऑलवेज नित्य, इटर्नली परपेचुअली डिपेंडेंट होता है। डिपेंडेंट क्यों होगा, क्यों, तो जो संबंधी होता है वो इंडिपेंडेंट होगा। पदार्थ यही कहते हैं ना, जो पदार्थ है वो इंडिपेंडेंट होता है, ठीक ना। स्वतंत्रो कर्ता, पाणिनि ने भी लिखा, कर्ता स्वतंत्र होता है, वस्तुएं स्वतंत्र होती हैं, उनकी एक आइडेंटिटी होती है, लेकिन संबंध तो कोई वस्तु नहीं है। तो ये क्या है, ये स्वतंत्र नहीं हो सकता, स्वतंत्र रहोगा तो ये रिलेटा हो जाएगा, ये रिलेशन नहीं होगा। लेकिन ये तो हमेशा दो के बीच में मिलता है, स्वतंत्र संबंध का मतलब ही नहीं होता है। संबंध जो भी स्वतंत्र है वो रिलेटा है, रिलेटम है, पदार्थ है, वस्तुएं हैं, ऑब्जेक्ट्स हैं, बट रिलेशन इज नॉट एन ऑब्जेक्ट। तो इसको हम कह सकते हैं कि ये हमेशा इन बिटवीन द टू ऑब्जेक्ट्स इट इज टू बी प्लेस, टू बी नोन, टू बी फाउंड, कॉग्निटिव प्रॉब्लम बन जाता है। क्योंकि जब ज्ञान होता है तो संबंध के साथ ही होता है, और वस्तुएं इंडिपेंडेंट होती हैं, रिलेशन इंडिपेंडेंट होगा तो वो भी वस्तु हो जाएगा, और तब रिलेशन के रूप में काम नहीं करेगा। इसलिए उन्होंने पहला परिभाषा एक तरह से कह सकते हैं, उनके पहले बौद्धों ने भी दिग्नाग अरे धर्मकीर्ति और नागार्जुन, उनके पहले नागार्जुन और धर्मकीर्ति ने भी इसको माना है। तो नित्य पारतंत्र है, हमेशा परतंत्र होता है संबंध, इंडिपेंडेंट नहीं होगा, बोथ वे होगा, तो इन बिटवीन दी टू होगा। दूसरा जो परिभाषा दिया वो है ये द्विष्ट होता है, द्विष्ट माने इन बिटवीन दी टू, स्वतंत्र नहीं होगा। एक तो हमेशा परतंत्र होगा और दूसरा ये द्विष्ट होगा माने दो के बीच में ही पाया जाएगा, स्वतंत्र नहीं पाया जाएगा। इन दो परिभाषाओं को लेकर के शब्द और अर्थ के बीच में संबंध की व्याख्या करनी है। अब आप देखिए इसमें कई तरह के मत आएंगे, जो ग्रुप करके अगर हम देखें भाई संबंध सत्य है कि नहीं है, तो यह सवाल तो आ गया कि भाई इसको हम सत्य नहीं मान सकते। लेकिन जब सत्य नहीं मानेंगे तो इसका बोध कैसे होता है,
भाई चीजें जुड़ी हुई मालूम के बिना ज्ञान होगी ही नहीं। तो ये जो लोग हैं वो लोग दूसरे ढंग से उसकी व्यवस्था करते हैं कि किस तरह से शब्द और अर्थ में संबंध होता है, जिस पर हम आएंगे। अब देखिए इसमें कई मत हैं। अब जैसे वेदांत है, मीमांसा है, ये लोग शब्द और अर्थ के संबंध को लेके मानते हैं कि यद्यपि संबंध कोई नित्य पदार्थ नहीं है लेकिन अनादि अर्थ में नित्य है शब्द और अर्थ का संबंध भी। जैसे मीमांसा का जो जैमिनी का सूत्र है, औत्पत्तिक सूत्र, औत्पत्ति के सहज है, शब्द कहिएगा तो अर्थबोध करेगा। अभी सहजता कहाँ से है यह मैं अभी बताता हूँ। न्यायिक भी कुछ इसी तरह के हैं, लेकिन वेदांति भी पक्के मीमांसकों की तरफ से वेदांति भी मानते हैं कि स्वाभाविक संबंध है शब्द का उसके अर्थ के साथ। तो वो लोग ये लिखते हैं कि जो वेद है वो ईश्वर का श्वास है, शब्द ईश्वर का श्वास है, और ईश्वर ने जिस अर्थ के साथ ही शब्दों को उत्पन्न किया, और ये नहीं कि जो वेद है वो आज की रचना है, इसी स्वर्ग के लिए है, इसके पहले 23 स्वर्ग हो चुके हैं उसमें भी वही वेद था। तो इस अर्थ में वो लोग कहते हैं कि वेद का कोई रचनाकार नहीं है जिससे इस सृष्टि हुई है, और वेद अपौरुषेय है। जैसे आप देखेंगे धर्मराज ने उसमें कहा है वेद अपौरुषत्व सिद्धि में, या तर्कपाद में उन्होंने कहा है, शंकराचार्य ने कहा है वेद अपौरुष, मीमांसकों ने भी अपने तर्कवाद में वेद अपौरुषत्व की सिद्धि की है। तो इस तरह से मीमांसा और ये मानते हैं कि संबंध हम उत्पन्न नहीं करते हैं, संबंध सहज स्वाभाविक है, और ये स्वाभाविकता कन्वेंशन के वजह से है। कन्वेंशन का मूल कहाँ से चलता है, इसी अर्थ में स्वाभाविक है, वो ईश्वर से चलता है, वेद से चलता है। वेद में जिस शब्द का जिस अर्थ के लिए नियत है, स्वाभाविक रूप से संबंध है, वो सहज संबंध है। तो इस तरह से हमको शब्दों से अर्थ का बोध होता है। लेकिन इसको कन्वेंशन का ही एक रूप मानते हैं। दूसरा आप न्यायिक को लीजिए, तो न्यायिक भी सहज संबंध के विचार से सहमत हो गए, इसलिए कि उनके यहाँ भी जो वेद है वो ईश्वर की रचना है, और ईश्वर ने सभी शब्दों का अर्थ करके ही बनाया है। वेद कोई पोथी जो लिखा हुआ है वही नहीं है, वेद माने समस्त ज्ञान, और बिना शब्द के ज्ञान नहीं होगा अर्थ का, ठीक ना। तो अर्थ का ज्ञान शब्दों से ही ज्ञान माना गया है। तो उन लोगों ने भी ये माना कि स्वाभाविक है, लेकिन आप देखेंगे कि अब ये जो स्वाभाविक संबंध है वो परतंत्र है कि नहीं है। तो जब परतंत्रता की बात आती है तो जो स्वाभाविक संबंध वाले हैं वो ईश्वर से मान लेते हैं, और जब हमारे व्यवहार की बात आती है तो वो लोग ये मानते हैं कि ये परतंत्र है, ठीक ना। तो इस तरह से दोनों बातें चलती हैं जो ठीक नहीं है। एक ही नीति से सबकी व्याख्या होनी चाहिए, एक ही नियम से, एक ही सिद्धांत से। न्यायिकों ने संबंध को परतंत्र तो स्वीकार किया है, लेकिन आप जानते हैं कि संजोग को भी वो लोग गुण मानते हैं और समवाय को पदार्थ भी मानते हैं। तो जब पदार्थ हो गया, रिलाटा होगा, तो संबंध कैसे होगा, इस पर एक बहुत बड़ा डिस्कशन है न्याय में, वैशेषिक में, और भर्तृहरि ने उसको एक बहुत बढ़िया ढंग से सूक्ष्म एनालिसिस करके दिखाने की कोशिश किया है कि इसमें समस्या क्या है शब्दार्थ को लेकर के। तो आप जानते हैं कि वैशेषिक लोग पदार्थों को, कई तरह के पदार्थ 6-7 मानते हैं, लेकिन अगर संजोग को, संजोग माने दो चीजें हैं उनके बीच में जोड़ना, जैसे ये मान लीजिए ग्लास है,
तो इसके साथ संबंध कर दिया इस टेबल का, और फिर दोनों को भी ये मानेंगे कि पृथ्वी से संबंध है, फिर तीनों को मानेंगे आकाश से संबंध है। इस तरह से संजोग की बात वो लोग करेंगे। संजोग माने दो चीजें होंगी, दोनों के बीच में हम संजोग कर सकते हैं। तो कैसी चीजें होंगी? सब तरह की चीजें नहीं होंगी जहाँ संजोग होगा। तो ये लोग कहते हैं ये तो गुण ही में रहती है, पदार्थ द्रव्य में ही रहता है गुण। तो द्रव्य जो है में रहता है, लेकिन ये स्वतंत्र नहीं है, इसलिए संबंध है। लेकिन असली बात यह है कि गुण तो गुण में भी नहीं हो सकता। गुणत्वात् सूत्र है उनका, वैशेषिक सूत्र है गुणत्वात्, माने गुण में गुण नहीं होता। तो जब गुण में गुण नहीं होता तो ये ठीक है, ये गुण में नहीं रहेगा तो किस में रहेगा? द्रव्य में होगा। तो जब द्रव्य में होगा तो केवल द्रव्य ही में होगा, वो समवाय में नहीं होगा, क्योंकि समवाय को संजोग को समवाय संबंध से मानिएगा तो संजोग इंडिपेंडेंट रिलेशन, एक अलग तरह का रिलेशन नहीं होगा, और तब मानना पड़ेगा कि समवाय उसका उसका जो है आधार बनता है संजोग का भी। लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि समवाय आधार नहीं बन सकता, क्योंकि वो तो संबंध है, वस्तु नहीं है। समवाय को अगर पदार्थ मानते हैं तो उस पर क्या दिक्कत होगी बताएंगे। तो संजोग केवल द्रव्य में ही होगा, द्रव्य द्रव्य में होगा। और जो पदार्थ मानते हैं वो गुण सामान्य विशेष समवाय, इनमें संजोग संबंध नहीं होगा, ठीक ना? अभी थोड़ा होगा कि गुण में ही गुण का संजोग नहीं होगा। तो इस तरह एक सीमित तरह के संबंधों के लिए ही जो केवल द्रव्य में होते हैं आप संजोग को संबंध कह सकते हैं, ठीक ना? लेकिन जब आप गुण कहते हैं तो इस तरह से वो रिलाटा हो जाता है, संबंध नहीं रहता। ये एक सब प्रॉब्लम है जिसका भरतेश ने समाधान देने की कोशिश की है, बाद में आएंगे समय मिलेगा तो। अब समवाय को लीजिए, समवाय पर काफी विस्तार से किए हैं, और यह माना है कि समवाय में दम है रिलेशन मानने पर, क्योंकि समवाय जो है वो अयुत सिद्ध संबंध है। अयुत माने अनिवार्य रूप से लगा हुआ, ठीक है ना, अलग नहीं हो सकता संबंध, इसी तरह का है जैसे मिट्टी और घड़ा, या तंतु और पट, वस्त्र और धागा। इस तरह से बिना धागे का तो वस्त्र होगा नहीं, तो वस्त्र के साथ जो है समवाय संबंध से वो तंतु होता है। और संजोग क्या है? संजोग है धागों को एक एक लाइन में संजोगित संजोग करा देना, मिला के बना देना वस्त्र को। लेकिन संजोग तो बनने के बाद खत्म हो गया, वस्त्र बन गया, तो वस्त्र के साथ समवाय संबंध से वो धागा रहता है, ठीक ना? तो इस तरह से समवाय संबंध को उन्होंने माना कि जो अयुत सिद्ध संबंध है, अपरिहार्य संबंध है किसी द्रव्य का, उसको ये कहते हैं। अब प्रॉब्लम उठता है कि भाई ये जो अपरिहार्य संबंध है वो किस रूप में रहता है? ये तो अब द्रव्य में गुण और कर्म रहते हैं, समवाय को भी मान लेते हैं, तो जैसे द्रव्य और गुण में भी संबंध की जब बात आएगी, गुण और कर्म में भी बात आती, उसी तरह समवाय में भी संबंध में की बात आएगी, ठीक ना? वो भी द्रव्य का एक गुण की तरह ही होगा, कर्म की तरह। तो इस समवाय का संबंध फिर मानना पड़ेगा कि इसमें कौन अनिवार्य रूप से अपरिहार्य रूप से रहता है जिसकी वजह से ये समवाय कहलाता है। ये सारे सवाल उठते हैं। तो कहते हैं कि नहीं, ये अपनी अपनी स्व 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 नेचर, अपने नेचर से ही ये है, मान स्व प्रकाश स्ववृत्ति से ये अपने ही ये स्ववृत्ति लाभ करता है, जो संबंध का काम करता है, दूसरे की जरूरत नहीं पड़ती। तो अब शब्दार्थ को लेकर के एक चर्चा उठती है, लेकिन इसके पहले आपको बता दें कि समवाय किस में हो सकता है। तो समवाय केवल आप देखे होंगे कि द्रव्य और गुण में ही ना होगा, बाकी किसी में नहीं होगा। संजोग केवल द्रव्यों में होगा, और समवाय केवल द्रव्य और गुण में होगा, ठीक ना?
द्रव्य गुण का रिलेशन समवाय हो सकता है, ठीक ना, द्रव्य द्रव्य का रिलेशन संयोग हो सकता है। तो केवल द्रव्य गुण को लेकर के ही समवाय चलेगा, लेकिन ये तो और भी पदार्थ मानते हैं न्याय वैशेषिक, तो उनमें संबंध की बात कैसे आएगी, समवाय की बात कैसे आएगी, क्योंकि वो खुद ही नहीं मानते हैं कि ये द्रव्य के अतिरिक्त, द्रव्य और गुण के अतिरिक्त समवाय दूसरे जगह भी संबंध का काम करता है। अब प्रश्न उठता है कि समवाय तो संबंध कैसे बना, शब्दार्थ संबंध कैसे बनेगा, ये समवाय संबंध से शब्द में अर्थ होता है ये मानेंगे नहीं, ठीक ना। इसलिए समवाय को संबंध अगर ये माने कि अपनी ही वृत्ति लाभ से ये संबंध है तो भी सवाल उठता है इसका अर्थ क्या है समवाय का। अगर समवाय एक शब्द है तो इसका कोई ना कोई अर्थ होगा, जैसे संयोग का एक अर्थ है कॉन्टेक्ट, हाँ, और तरह तरह के संयोग, माता पिता आदि का संयोग, हाँ, पुत्र पुत्री का संयोग, तमाम तरह का संयोग होता है। उसी तरह ये जो समवाय अगर स्ववृत्ति से ही अपने को सिद्ध करता है कि तो इसका अर्थ क्या है, तो वो लोग अगर अर्थ मानते हैं तो समवाय शब्द हो जाएगा, दोनों रिलाटा हो जाएगा, तब ये समवाय संबंध नहीं जा पाएगा। वो लोग कहते नहीं नहीं ये अवाच्य है, तो भाई अवाच्य ही इसको अवाच्य माना जाए, इस पर एक बहस होती है कि भाई अगर समवाय का अर्थ अवाच्य माना जाए तो क्या दिक्कत है, आप ठीक है आप कह रहे हैं, हम स्वीकार करते हैं कि समवाय का अर्थ अवाच्य है, हाँ, अवाच्य माने नॉट ए मीनिंग, समवाय का एक अर्थ है बट दैट इज नॉट मीनिंग, तो क्या समवाय का समवाय अर्थ है, तो ये होगा कि समवाय का समवाय अर्थ मानेंगे तो समवाय शब्द होगा उसका कोई ना कोई अर्थ होगा, आप तो खुद ही कह रहे हैं कि अवाच्य है, जब समवाय अवाच्य है तो यह इसका अर्थ स्वीकार करने में क्या दिक्कत है। इस संबंध में भर्तृहरि वो पैराडॉक्स ऑफ द लायर, वो झूठे लोगों का जो पैराडॉक्स है उसको देते हैं, जो बड़ी फेमस है फिलॉसफी में, वेस्ट में भी और इंडिया में भी, पैराडॉक्स ऑफ द लायर्स। अब जैसे कोई आप में से कहे कि बहुत सारी बातें कहा और कहा कि जो कुछ कहा वो झूठ कहा, तो आपके इस स्टेटमेंट के कि सर्व मिथ्या ब्रवीमीति, कि जो कुछ कहा सब झूठ कहा, तो क्या इस स्टेटमेंट को भी हम मान लेंगे कि ये मिथ्या है। इस स्टेटमेंट का अर्थ यह स्टेटमेंट है तो इस यह स्टेटमेंट भी मिथ्या होगा, तो ये जो अर्थ है इसका कि पहले वाले जो मैंने कहा है वो सब झूठ कहा है, उसको हम सिद्ध नहीं कर पाएंगे, वो अर्थ नहीं हो पाएगा, और कोई भी एक्सप्रेशन एट द सेम टाइम एक्सप्रेस नहीं होता, कोई भी लैंग्वेज एट द सेम टाइम मीनिंग नहीं हो सकता। अगर कोई भाषा है, कोई शब्द है, तो उसका अर्थ होगा, ठीक ना, तो एन एक्सप्रेशन कैनॉट बी द एक्सप्रेस्ड एट द सेम टाइम, कोई भी वाचक उसी समय वाच्य नहीं हो सकता। तो अगर ये माने कि स्ववृत्ति से समवाय, तो ये एक सवाल उठेगी, उसका अर्थ अगर आप नहीं मानते हैं, अवाच्य ही कहते हैं, तो अवाच्य अर्थ होगा, इसको मानने में आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, नहीं तो यह मानना पड़ेगा कि यह शब्द है, तो शब्द होगा तो उसका अर्थ होगा, क्योंकि पदम शक्ति, शक्ति तो पद में होती है, पद है, या तो आप उसको पद नहीं स्वीकार कीजिए, अगर आप पद मानते हैं तो उसमें शक्ति मानना पड़ेगा, अर्थ बताएगा वो, और अर्थ अगर अवाच्य है तो स्ववृत्ति से भी इसकी सिद्धि नहीं हो पाती, क्योंकि और भी उदाहरण देते हैं, जैसे लायर का उदाहरण, अगर कहे कि जो कुछ मैं बोला वो सब झूठ है, तो इससे जो ये कथन है वो झूठ नहीं होगी। अब देखें वो सब थियरी देता है पॉजिटिविस्ट, मीनिंग इज द मोड ऑफ इट्स वेरिफिकेशन, तो अगर इसी कथन को कहें कि मीनिंग इज द मोड ऑफ वेरिफिकेशन या मेथड ऑफ वेरिफिकेशन, तो इसका वेरिफिकेशन क्या संभव होता है, नहीं ना, क्यों,
क्योंकि ये जो इसका अर्थ है वो दूसरों पर लागू होता है, स्वयं इस पर नहीं लागू होता है, ये वाचक है, वाच्य इसका जो दूसरे हैं जहाँ जहाँ रेफरेंस हैं वाक्य के, वो सब वाक्य पर लागू होता है। उसी तरह एक्सप्रेशन और एक्सप्रेस दोनों कोई चीज नहीं होगी, शब्द और अर्थ दोनों नहीं होगा, खास करके न्याय में, बौद्ध में और भी। अब देखिए पैराडॉक्स ऑफ लायर के बाद एक और भी वो उदाहरण देते हैं, निर्णय ज्ञान। अब कोई मान लीजिए कि निर्णय ज्ञान है, तो उस निर्णय ज्ञान में वो दूसरा कोई ज्ञान न होने से वो उसी क्षण जब होता है निर्णय ज्ञान, तो उस समय वो निर्णित होता है, अनिर्णित नहीं होता है, वो निर्णित ज्ञान होता है, ठीक ना। एक तीसरा उदाहरण देते हैं जिसे संशय ज्ञान। तो मान लीजिए कि आपको संशय है कि वो आदमी है कि वो अस्थाणु है, अस्थाणु माने पेड़ का ऊंट होट, वो आदमी है कि अस्थाणु है, तो दोनों में आपको भ्रम होता है, ये है कि वो है, संशय होता है, भ्रम नहीं संशय होता है। तो उस संशय में लोग कहते हैं कि ये यथार्थ ज्ञान नहीं है, न्यायिक लोग कहते हैं। तो अब ये प्रश्न उठाते हैं भर्तृहरि कि अगर वो संशय जब होता है उस रूप में, संशय के रूप में तो वो सही है रहा, नहीं तो संशय का संशय के रूप में भी ज्ञान नहीं होता। इसलिए यह मत कहिए कि संशय ज्ञान उसी समय वो संशय ही नहीं था, सत्य की दृष्टि से यथार्थ की दृष्टि से वो अलग है, लेकिन हम तो यथार्थ की बात नहीं करते हैं। जब हमको संशय होता है तो संशय होता है ये तो हम जानते हैं कि भाई संशय हमको, आई नो दैट इट इज डाउट, आई डाउट। तो जो संशय होता है उसी क्षण वो अन्य चीज नहीं होता बल्कि सही होता है, सही संशय होता है, सही ज्ञान होता है संशय का, नहीं तो हमको संशय का संशय के रूप में भी ज्ञान नहीं हो पाएगा। अब पैराडॉक्स ऑफ लायर में फिर आगे वो जोड़ते हैं केवल ये अवाच्य दिखाने के लिए कि अवाच्य ही उसका अर्थ होगा, आप क्यों नहीं मानते हैं, क्योंकि अगर समवाय को स्ववृत्ति लाभ से ही अगर संबंध मानते हैं तो भी सिद्ध नहीं होता है, ये अभी इन उदाहरणों से बता रहे हैं। तो जैसे वो कहते हैं कि कोई आदमी झूठा है, सभी जानते हैं कोई झूठा है, और कहता भी है कि मैं झूठा हूं, तब वो जो कुछ कहा है उसके बाद कहता है कि भाई मैं झूठा हूं, और उसके बाद खूब सारी बातें वो कहता है, और फिर कहता है कि जो कुछ मैं कह रहा हूं वो झूठ कह रहा हूं, तब क्या स्थिति होगी अगर ये ऐसी बात न्यायिक कहें कि समवायिक का इस तरह से अर्थ हो जाएगा अवाच्य। तो भर्तृहरि कहते हैं कि भाई देखिए आदमी झूठा है लेकिन कहता है कि मैं झूठा हूं, यह अगर कथन लेंगे तो जो अर्थ है कि वो झूठा है वह सिद्ध नहीं हो पाएगा, यह बोध नहीं हो पाएगा कि वो झूठा है, अगर इस कथन को झूठा मान लीजिए तो, कि मैं झूठा हूं, माने मैं झूठा हूं यह अगर मैं कहता हूं तो इस कथन का अर्थ जो मैं पहले कहा वो झूठ है उस पर लागू नहीं होगा अगर यही अर्थ होगा, ठीक ना। क्योंकि झूठा आदमी भी अगर कहता है कि मैं झूठा हूं तो वह तो आपको मानना पड़ेगा कि झूठ नहीं बोल रहा है, क्योंकि तो झूठा ही है। तो इस तरह से एक पैराडॉक्स ये उत्पन्न हुआ केवल अवाच्य को लेके समवाय के अर्थ को, और यह उन्होंने दिखाया कि आपको या तो समवाय को शब्दार्थ के शब्द और अर्थ के बीच में संबंध नहीं मानना पड़ेगा संजोग से भी और समवाय से, और समवाय को लेकर दिक्कत है या स्ववृत्ति लाभ से या अन्य किसी प्रमाण से भी संबंध सिद्ध नहीं होता है,
शब्द अर्थ के बीच में संबंध सिद्ध नहीं होता है। शब्द जो है आकाश का गुण है, लेकिन वो गुण आकाश में रहेगा, और आकाश में अगर मानिएगा तो अति व्याप्ति दोष होगा, एक ही शब्द से सारे का ज्ञान हो जाएगा, क्योंकि आकाश तो सर्वत्र है, ठीक ना। तो ये अति व्याप्ति दोष होगा। इन सब चीजों से वो ये मानते हैं कि शब्द और अर्थ के बीच में, अब अर्थ तो बहुत तरह के पदार्थ हैं, अर्थ हैं, उन सब में समवाय जाता भी नहीं है। समवाय कहाँ जाएगा? द्रव्य और गुण में, ठीक ना। वो भी केवल गुण गुण में समवाय नहीं होगा, गुण और द्रव्य में होगा, तो उसकी भी सीमा है, लिमिट है, उसके अतिरिक्त तो आप कहीं इसको संबंध मानते नहीं है। तो शब्द और अर्थ तो अनेकों तरह के होते हैं शब्दों के, तो उन दोनों में अब समवाय एक है और अनेक है की भी बात उठती है। इस चर्चा में बहुत नहीं जाएंगे। अब एक है वो सब में है, ठीक ना, ताकि एक में है। अगर किसी एक पदार्थ में ही है, द्रव्य में है, एक पद द्रव्य में समवाय है, तो अव्याप्ति होगा। और अगर सब में मानेंगे कि समवाय संबंध से है, तो अति व्याप्ति होगी। ये दोनों दोष वो भर्तृहरि दिखाते हैं कि अगर समवाय को संबंध माना जाए शब्द अर्थ के बीच में, तो या तो एक शब्द से अर्थ एक ही अर्थ का बोध होगा, दूसरे शब्दों से नहीं होगा, या फिर सभी शब्दों से सभी अर्थ होने लगेंगे। अगर सभी शब्दों में समवाय संबंध अर्थ के साथ होगा तो, और न्याय भी संबंध को सत्य नहीं मानता, वास्तविक नहीं मानता, ठीक ना, शब्द अर्थ के बीच में। लेकिन आप देखेंगे कि जब वाक्य की व्याख्या करते हैं तो संयोग संबंध ये लोग मानते हैं, समवाय की चर्चा उस संदर्भ में ये लोग नहीं करते हैं। इनका जो सिद्धांत अभिहितान्वयवादी है, अन्विता विधान में भी वो लोग किसी तरह से इसका पालन कर सकते हैं कि समवाय का, किंतु वो कैसे वो आगे हम आपको बताएंगे अगले लेक्चर में, अगर अध्यक्ष जी कभी कराएंगे तो वाक्यार्थ सेंटेंशियल मीनिंग पर। इस तरह से वो आखिर शब्द और अर्थ के बीच में संबंध क्या है, अगर नहीं होगा तो शब्द से अर्थ का बोध नहीं होगा। तो उन्होंने बहुत स्पष्ट कहा कि क्या शब्द और अर्थ का संबंध शब्द शक्ति मान के चलेंगे, जैसे शक्ति है अशक्तिमान, तो दोनों के बीच में तो इस तरह से तो हो जाएगा कि समवाय संबंध से शब्द और शक्ति रहते हैं, शक्ति गुण है और शक्तिमान संबंधी है, ठीक ना, दोनों में हो जाएगा। तो क्या शक्ति है, तो शक्ति को भी संबंध नहीं मानते लोग, पद को शक्ति मानते हैं लेकिन संबंध इससे अलग है, ठीक ना, संबंध। तो अंत में आपको बताएं कि जब ये संयोग और समवाय की स्थिति न्याय में रिलाटा का हो जाती है, संबंधी का हो जाता है, तो संबंध की बात नहीं उठती है, क्योंकि संबंध तो हमेशा दृष्ट होगा, नित्य परतंत्र होगा। तब यह है कि नित्य परतंत्र रिलेशन क्या हो सकता है, बहुत तरह के रिलेशन है, उन सब की व्याख्या आपको करनी है। जैसे मान लीजिए कि जन्य जनक भाव, राजा भृत्य भाव, भाई बहन का संबंध, जो कर्ता कारक संबंध है, उसके बाद तादात्म्य संबंध, तमाम तरह के संबंध, जितने भी तरह के संबंध हैं, उन सब की भी व्याख्या करनी है। इस तरह से शब्द और अर्थ की बीच के संबंध की एक परिभाषा, एक एक मान्यता होनी चाहिए, एक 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 बोध इस तरह का होना चाहिए जिससे सारे तरह के संबंधों को हम स्थान दे सकें। अन्यथा कभी जरूरत पड़ी तो कोई संबंध मान लिए, कभी जरूरत पड़ी तो कोई संबंध, लेकिन तो शास्त्र नहीं होगा,
वो तो व्यवहार है ही है, लेकिन व्यवहार का आधार कौन चीज होगा जिस संबंध जिससे हम ट्रेस कर सके कि यही संबंध है। वो कनेक्टेड कनेक्टर कनेक्टेड नहीं है, वो कॉन्टेक्स्ट कॉन्टेक्चुअल थिंग्स नहीं है, रिप्रेजेंटेड रिप्रेजेंटेड थिंग नहीं है, रेफरेंस और रेफरेंट नहीं है, तमाम तरह के रिलेशन हैं, हाँ, कारक संबंध हैं। वो सब रिलेशंस के बारे में हम व्याख्या कर सकें, इस तरह से संबंध की एक परिभाषा होनी चाहिए। देयर मस्ट बी ए डिफिनीशन ऑफ रिलेशन बाई विच बाई अडॉप्टिंग विच बाई फॉलोइंग विच वी कैन डिस्क्राइब सो मेनी टाइप्स ऑफ रिलेशंस। सो दिस इज द ब्यूटी ऑफ भर्तृहरि, वो करते हैं। जैसे मान लीजिए कि धर्मकीर्ति, अरे धर्मकीर्ति दिंगनाग और धर्मकीर्ति ने तो कहा कि भाई संबंध असत्य है, मिथ्या है, ठीक ना, कल्पना है, और हमको संबंध से अर्थबोध जो होता है वो भी कल्पना है, कल्पना विकल्प क्या बोलते हैं, कल्पना है, मेंटल कंस्ट्रक्शन है। क्योंकि अगर हम देखते हैं वो कुर्सी को, तो कुर्सी या गाय वाला उदाहरण लीजिए, तो गाय को शब्द कहा तो जितने अगौ हैं उसका व्यावृत हो गया, एक्सक्लूडेड हो गया, तो उस एक्सक्लूजन का भी एक्सक्लूडेड हो गया, तब बचा क्या, ज्ञान के लिए तो कुछ बचा ही नहीं। अब कहते हैं वो जो गौ है ना, उसको हम कहते हैं कि जानते हैं, वो केवल नाम नाम जाति नॉमिनलिस्ट है, वो नाम जाति जाति है और कुछ नहीं है, और जाति को भी वो नित्य नहीं मानते, ठीक ना। उसी तरह समवाय को भी लेके दीजिए, तो वो जाति आदि की व्याख्या न्यायिक नहीं कर पाएंगे, क्योंकि वैशेषिक और न्याय दोनों ये मानते हैं कि जाति में जाति नहीं होता, निसामान्यानि सामान्यानि, जाति में जाति नहीं होता, गुणत्वात सूत्र है, गुण में गुण नहीं होता, ठीक ना, संबंध नहीं होगा। तो इस तरह से गुण और जाति ये दोनों की ही व्याख्या नहीं कर पा रहा है समवाय और संयोग। बहुत सारे डिस्कशन है जिसको मैं संक्षेप में कर रहा हूँ, जहाँ आपको समझ में नहीं आएगा यू कैन आस्क क्वेश्चन एंड इफ यू लाइक आई विल डिफेंड रिस्पॉन्ड योर क्वेश्चन इन इंग्लिश। हिंदी में बता रहे हैं कि संस्कृत में टेक्स्ट है, तो हिंदी में अच्छा से समझा पाएंगे। देखिए, तो वो व्याख्या करते हैं संबंध की, संबंध जो है वो क्या है, तो इंद्रियों का वो एनालॉजी लेते हैं, इन इंद्रियों की तरह, जैसे इंद्रियों में नित्य योग्यता है देखने की, तो अपने को नहीं देखती हैं, लेकिन जिनसे संबंध होता है उन सबको देखती है, ठीक ना। इंद्रियों की, आपके पास आंख है तो वो अगर सही है तो उसका मतलब है कि देखने की योग्यता है ना, इंद्रियां योग्य है। आपका कान जो है देखने की योग्यता नहीं रखता, ये सुनने की योग्यता रखता है, लेकिन जो आंख है वो देखने की योग्यता रखता है, सुनने की योग्यता नहीं रखता। तो हर इंद्रियों का अपने विषय में, अपने अपने विषय में वो नित्य योग्यता है, जिससे वो अपने अपने विषयों का ज्ञान कराती है। क्लियर हो गया बात। तो उसी तरह से हर शब्दों का अपने अपने अर्थों को बताने की नित्य योग्यता है, यह योग्यता ही संबंध है। तो यह योग्यता हर शब्दों की योग्यता है, चाहे वो समवाय की योग्यता हो, संयोग की योग्यता है, जिसके कारण वो अपना अर्थ करते हैं, ठीक ना। अध्यास भी अपना अर्थ तभी करेगा जब उसमें ये योग्यता हो कि वो अपने अर्थ को बतावे। तो हर शब्द वो नेचुरली उनको अर्थ को व्यक्त करने की जो नेचुरल फिटनेस है वो संबंध है, नेचुरल फिटनेस टू एक्सप्रेस इट्स मीनिंग। और संबंध इस तरह से वो परतंत्र भी है, मन स्वतंत्र नहीं है, जैसे इंद्रियों की योग्यता वो स्वतंत्र नहीं है, इंद्रिय रहेगा, आंख अगर खराब हो गया है तो कैसे दिखाई देगा, अंधे को कहाँ दिखता है। तो नित्य योग्यता है उसकी, वो योग्यता होनी चाहिए, केवल रूप नहीं, योग्यता वो आंख की होनी चाहिए। तो इस तरह से तो शब्दों की नित्य योग्यता है कि वो अर्थ को व्यक्त करते हैं।
इस योग्यता को उन्होंने कहा संबंध, तो कहा कि योग्यता का भी तो अर्थ होगा तभी ना ये शब्द है। तो कहते हैं कि हम शब्द के रूप में नहीं प्रयोग कर रहे हैं कि इसका अर्थ है, क्योंकि तब तो ये रिलाटा हो जाएगा, संबंधी हो जाएगा, ये हमेशा योग्यता है। और जब हम संबंध कहते हैं शब्द और अर्थ के बीच में, तो उसका अर्थ है शब्द की अपने अर्थ को व्यक्त करने की नित्य योग्यता के लिए ही कहते हैं, वही संबंध है, इसके अतिरिक्त दूसरा कोई संबंध नहीं है। अब प्रश्न उठता है कि अगर सारे शब्दों को सारे शब्द अपने अर्थ से जुड़े हुए हैं, तो वो उन शब्दों की शक्ति है, चाहे वो ईश्वरवादी हो कि ईश्वर ने शब्दों को क्रिएट किया, तो वो सक्षम ही बनाए कि वो अपने अर्थ को व्यक्त करें। चाहे आज आप कोई शब्द बना दें, जैसे मान लीजिए कि वो अरविंद जी चाहे कोई शब्द बना दें, तो किसी अर्थ को लेके ही बनाएंगे, ठीक ना, उसी अर्थ को वो शब्द व्यक्त करेगा। जैसे गूगल जब शब्द आया तो एक अपने अर्थ को बताता है, राहु आया, केतु आया, तो अस्तित्वान नहीं है, लेकिन अपने अपने अर्थ को बताते हैं। बंध्या पुत्र पैदा तो नहीं होता बंध्या पुत्र, लेकिन यह है कि उसका भी एक अर्थ है, आकाश कुसुम का भी एक अर्थ है, क्यों, उस शब्दों में सामर्थ्य को उसी अर्थ को बताएगा। यह सामर्थ्य कह रहे हैं, यह योग्यता शब्द की, उस शब्द की वह योग्यता संबंध है शब्द और अर्थ के बीच में। संबंध तो रहता है, लेकिन बहुत सारे शब्दों का अर्थ हम नहीं जानते हैं। अगर नित्य योग्यता है शब्द की, तो शब्द सुनने से अर्थ भी हो जाए, ठीक ना। तो अब देखिए, बहुत सारे लोग जो कन्वेंशनलिस्ट हैं, वेस्ट में भी सभी लोग कन्वेंशनलिस्ट हैं। कन्वेंशन मतलब ये कि शब्द का, शब्द जो बोलते हैं या जो लिखते हैं, वो किसी ने संकेत किया, किसी ने वृद्ध व्यवहार जिसको आप कहिए, जैसे मान लीजिए कि हमारे पिता ने एक आकृति देखी और कहा कि ये गाय है, गाय लाओ, घोड़ा देखा घोड़े को बताया, पेन देखा पेन को कहा, और मैं उससे सीखा, तो ये कन्वेंशन है, चला आ रहा है पिताजी से। लेकिन अब ये प्रश्न उठता है कि कन्वेंशन को अगर हम माने भी कि ये रिलेशन है, तो बहुत जरूरी है कन्वेंशन, बिना कन्वेंशन का सही में बोध नहीं होगा। तो जिस तरह से रिलेशन एक शक्ति है, उसी तरह कन्वेंशन भी एक शक्ति है, लेकिन दोनों का अपना अपना रोल है, इसलिए कन्वेंशन को ही संबंध मान लेना ये ठीक बात नहीं है। कैसे नहीं है ये हम आपको बताते हैं। तो अब आपके पिताजी भी उसी तरह से गाय उसी आकृति को कहते थे, पिताजी के पिताजी भी कहते थे। आप कोई एक आदमी बताइए अपने समाज में जो पहली बार जो है वो किसी वस्तु को देख के, खास वस्तु को देख के वो कन्वेंशन किया कि ये गाय है, ठीक ना, या गाय का संकेत किया, वृद्ध व्यवहार तो तभी चलेगा। तो अब ये न्यायिक लोग वृद्ध व्यवहार का थोड़ा अर्थ अलग लेते हैं, न्यायिक लगते हैं, न्यायिक लोगों से जो अन्य जो लोग हैं वो अलग रहते हैं। न्यायिक तो यही लेते हैं कि भाई जो आप्त पुरुष हैं उनका व्यवहार, लेकिन सामान्य पुरुषों का भी जो व्यवहार है वो भी संबंधित, माने किसका क्या अर्थ है, इस तरह से जो चला आ रहा है संकेत से या वृद्ध व्यवहार से, वैसे ही हम बोलते हैं। अब जैसे मान लीजिए कि काउंट है, तो 1, 2, 3, 4, 5, 6 इसी क्रम में हम भी गिनते हैं, हमारे पिताजी भी गिनते थे, उनके पिताजी भी गिनते थे, क्रम ये तो थोड़ी था कि 5, 6, 3, 1, 4 ऐसा तो गिनती नहीं होता, गिनती तो ऐसे ही होता है। या किसी ने इसको कहा कि ये बोतल है तो सभी लोग बोतल ही कहते हैं, ठीक ना, तो वो परंपरा चली है, हम ही नहीं कह रहे हैं, हमारे पहले और भी लोग इसको बोतल कहते थे। कोई एक बात में बता दिए कि ये लोग बैठे और कहे कि इसको हम बोतल नाम देंगे, ठीक ना, तो वो ट्रेस नहीं होगा। कन्वेंशन किसी एक वस्तु के साथ कराया जाता है, लेकिन उस कन्वेंशन से आप दूसरे अर्थों को भी, जैसे दूसरी बिल्ली, बिल्ली से माँ ने कहा कि देखो द कैट इज ऑन द मैट, तो वो जो मैट पर बैठी हुई बिल्ली को लड़का देखा, लेकिन दूसरी जगह बिल्ली को भी देख के जानता है ये बिल्ली है। कन्वेंशन तो जिस बिल्ली से हुआ वो तो चटाई छोड़ के चली गई,
कन्वेंशन के साथ इस तरह की दिक्कतें आती हैं कि कौन पहला आदमी था जो कन्वेंशन, और कौन पहली वस्तु थी जिसके साथ कन्वेंशन आगे चला, जो वृद्ध व्यवहार में आया। तो इसके लिए आप देखेंगे वेदांत तो ये सब तो ये लोग तो अपौरुषेय मानते हैं, व्याकरण परंपरा भी अपौरुषेय मानती है, मीमांसा भी शब्द और अर्थ के संबंध को अपौरुषेय मानती है, वेद को ही अपौरुषेय मानता है, तो अर्थ के साथ ही वो आया, ठीक ना। तो ये स्वाभाविक संबंध है, सहज संबंध है। जो योग्यता को हम संबंध कहते हैं वो व्याकरणों के यहाँ रहा। न्याय में भी योग्यता की बात आती है कंपेटेबिलिटी के अर्थ में। कंपेटेबिलिटी का मतलब ये कि वो लोग एक वो जिसे वो कहते हैं ना कि ये प्रमाण नहीं हो सकता है, जिसमें योग्यता ना हो वो वाक्य वाक्य क्वालिफाइड सेंटेंस नहीं होगा। जैसे वो लोग न्याय लोग कहते हैं कि पहनिना सिंचति, आग से सींचता है, तो सिंचाई का काम आग से नहीं होगा, इसलिए यह जो वाक्य है वो कॉम्पिटेंट नहीं है फॉर मीनिंग अर्थ के लिए, आग से सींचता है, इस अर्थ में वो लोग लिखते हैं। लेकिन हम ये कह रहे हैं कि यह अर्थ उनके यहाँ भी नहीं चलेगा, क्योंकि बहुत सारी फसलें होती हैं जो आग से सींची जाती हैं, तो जैसे गन्ना है, मूंज है, ये सब तो सिंचाई आग से ही होती है। मूंज उंज की सिंचाई जो होती है तो आग से होती है, जला दिया जाता है फिर नया नया आता है। तो अग्निना सिंचत का भी एक अर्थ होगा, लेकिन इसके आधार पर कंपेटिबिलिटी न स्वीकार करना ये भी, लेकिन एक ये वो आधार देते हैं जिसके आधार पर आसक्ति योग्यता तात्पर्य ये सब जो जो चीजें हैं चार तत्व, उन सबों को लेकर के ही कोई वाक्य क्वालिफाइड वाक्य होता है जो प्रमाण के रूप में काम कर सकता है, ठीक ना। तो इस तरह से वो लोग हर शब्दों की हर वाक्यों की योग्यता के रूप में अपने अर्थ के साथ व्याख्या योग्यता की नहीं करते, लेकिन व्याकरण परंपरा में शब्दार्थ संबंध को योग्यता कहा गया है, और संबंध शब्द का भी प्रयोग उसकी योग्यता के वजह से ही किया जाता है संबंध के लिए। अब यह कि अगर बाली जी की सभी संबंध हैं, हम कह रहे हैं क्रमेलकम पश्य, अब आप कहेंगे क्या बोल दिए प्रोफेसर क्रमेलकम पश्य, शब्द अगर अर्थ के साथ शब्द की योग्यता से ही जुड़ा हुआ है तो ये अपना अर्थ करे, पर क्यों नहीं रहा है, मुझे तो मालूम ही नहीं कि इन्होंने क्या कहा। तो लेकिन अब यहां होता है कि कन्वेंशन जरूरी है, यू नीड ए कन्वेंशन। अगर हम कह दें कि कन्वेंशन माने ऊंट, तो ऊंट ऊंट देखो, तो फिर आपको ऊंट के लिए जब भी कर्मेलकम कहा जाएगा, कैमेल कहा जाएगा, आप तुरंत जो है समझ जाएंगे कि तो संबंध तो है, और तभी जो है उस पर वृद्ध व्यवहार हुआ। अगर संबंध नहीं रहता तो हम हाथी के लिए भी क्रमेलकम कह सकते थे, लेकिन नहीं कह रहे हैं। तो वो शब्द जो है क्रमेलकम ऊंट के साथ जुड़ा हुआ है, अर्थ के साथ जुड़ा हुआ है, ठीक ना, उसका अर्थ ऊंट है। आप नहीं जानते हैं तो कोई बात नहीं, उससे संबंध की हानि नहीं होती है, हाँ कन्वेंशन की जरूरत पड़ती है, ठीक ना। अब कन्वेंशन कैसे होगा, अब जैसे मान लीजिए कि कोई स्त्री है, उसको बच्चा नहीं हुआ, लेकिन ज्यों ही वो बच्चा होगा उसी दिन से वो माँ कहलाने लगती है, माता पुत्रादिवत, ठीक ना। इस तरह का एक कन्वेंशन हो जाता है कि ये माँ है, इसकी माँ है, ठीक ना। लेकिन बच्चा नहीं होता है तब तक कोई वो माँ नहीं कहेगा उसको, ठीक ना। ये कन्वेंशन है कि हर बच्चा वाली नारी को माँ कहा सकता है, ठीक ना। तो उसको बच्चा हो गया तो वो माँ है, माता पुत्र, नित्य संबंध है, लेकिन अनादि है, नित्य इसी अर्थ में अनादि है, क्योंकि ये कन्वेंशन चला रहा है। लेकिन अब आपको पता करना है कि पहला आदमी कौन था जो इसको प्रयोग किया, तो इट विल बी डिफिकल्ट, ठीक ना। तब ये मानना पड़ेगा कि संबंध तो पुत्र और माता को लेके पहले से है, लेकिन जब ये माता बनी तब से उसको प्रयोग होने लगा। तो प्रयोग बाद में होता है उस अर्थ के लिए, लेकिन अर्थ के साथ उस शब्द की नित्य योग्यता होती है,
जिसको हम कन्वेंशन से जानते हैं, केवल कन्वेंशन से। अब देखिए बहुत सारे लोग मानते हैं कि नहीं, संबंध मानने की जरूरत नहीं है, कन्वेंशन इज रिलेशन, कन्वेंशन से जानते हैं, तो प्रॉब्लम होता है। प्रॉब्लम होता है कि कन्वेंशन का पहला तो ये कि जिसके साथ वस्तु के साथ कन्वेंशन कराए वो वस्तु तो चली गई, लेकिन दूसरी वस्तुओं को भी आप जान जाते हैं कि ये बुल्ली है, ये घोड़ा है। दूसरी प्रॉब्लम ये है कि कन्वेंशन स्टार्ट कैसे हुआ बिना संबंध का, कौन जोड़ के बनाया। तो या तो ईश्वर को मानिए, या मानिए कि भाई ऐसा कोई नहीं है। आप तो पुरुषों को मानिएगा, तो आप तो पुरुष भी जो पहले से संबंध सिद्ध था उसी लिए उन लोगों ने व्यवहार चलाया। तो लोक के लिए, व्यवहार के लिए शब्द संबंध कन्वेंशन से जाना जाता है, होता है, लेकिन शब्द और अर्थ का संबंध, शब्द की योग्यता निहित होती है, नित्य होती है, और ये परतंत्र भी है क्योंकि शब्द से स्वतंत्र नहीं है, ये रिलाटा नहीं है, किसी की योग्यता उसके अधीन ही होती है, और अर्थ के और शब्द के बीच में होता है। ये दोनों परिभाषाएं केवल शब्द की योग्यता अर्थ को व्यक्त करने की उस पर ठीक से लागू होती है। ये जो परिभाषा धर्मकीर्ति आदि ने दिया, जो परिभाषा अन्यों ने दिया संबंध की, कि दो के बीच में होगा, द्विष्ट होगा और नित्य परतंत्र होगा, ये दोनों परिभाषाएं योग्यता संबंध पर, शब्द की योग्यता संबंध पर लागू होता है। अब देखिए माता पुत्र वाला संबंध, जन्य जनक, यह संबंध भी पहले से है, कोई उत्पन्न करता है, जो उत्पन्न होता है उसका वो जनक कहलाता है, लेकिन जब वो उत्पन्न किया तो कोई बताएगा कि ये जनक है, ये उनका बेटा है, इस तरह से चलता है सारे संबंध, कनेक्टेड कनेक्टर रिलेशन, ये सारे जो रिलेशन है। अब कनेक्टेड और कनेक्टर, ये दोनों तो दो पदार्थ हैं, लेकिन उनके बीच में कनेक्शन जो है वो क्या है, वो कनेक्टर शब्द की विशेषता है, वो कनेक्टर तभी होगा जब कोई कनेक्टेड थिंग से वो जुड़ेगा, तभी वो कनेक्टर होगा। तो उसकी योग्यता है कनेक्टर शब्द की, हर शब्द की योग्यता है। अब जैसे मान लीजिए कहते हैं ना कि विषय ज्ञाता, तो ज्ञाता तभी ना आप कहेंगे जब वो किसी विषय को जानता है, या विषय कहेंगे तो विषय कहेंगे या तत्व कहेंगे तो तभी ना जब वो ज्ञान का विषय होता है, ज्ञान का विषय होने पर ही उसको तत्व भी कहेंगे, और कोई आदमी जब किसी विषय को जानता है तभी उसको ज्ञाता कहेंगे, ऐसे थोड़े कह देंगे, ठीक ना। हर शब्दों का एक योग्यता होती है अर्थ करने की, और उसको सीखा जाता है, इसीलिए आप लोग पढ़ रहे हैं कि ये ज्ञाता का परिभाषा है, ये ज्ञेय का परिभाषा है, लेकिन संबंध तो पहले ही से कन्वेंशन जो है अपने अनुसार जो दिया गया है, न्याय ने क्या किया है, वैशेषिक ने क्या है, बौद्ध क्या किया है, विटिंगस्टाइन ने क्या किया है, रसेल ने क्या किया है, प्लेटो ने, ये आप कन्वेंशन से सीखते हैं। तो रिलेशन तो रहेगा बट कन्वेंशन की जरूरत होती है, एक और कारण है जिससे कन्वेंशन की जरूरत पड़ती है। अब जैसे मान लीजिए कि हम लोग पैदा हुए तो 5 बरस तक तो पिताजी गधे को गधा कहते थे, दिखा के ये गधा है, तो मैं जान गया कि गधा है, लेकिन कुछ दिन के बाद हमारे में कुछ आलस्य उलस देखे, कुछ मूर्ता देखे तो कहे गधा कहीं का, तो हम ही को गधा कहने लगे, अब इसका अर्थ हम कैसे समझेंगे। तो ये स्थिति आती है, तो अगर कन्वेंशन माने तो गधा माने जानवर, ठीक ना, हम तो आदमी हैं भाई, जानवर तो नहीं है, तो हमको भी कह रहे हैं, तब जो है मानना पड़ेगा कि जो गधा है इसमें बहुत सारे अर्थ हैं, मूर्खता, आलसपन, धीरा धीरा काम करना, बिना सोचे विचारे काम करना, बहुत सारी चीजें, ज्यादा खाना, ज्यादा भार ढोना, और कोई एक की समानता होगी तो उससे गधा कहा जा सकता है, ठीक ना। तो अब कोई गायक है तो गर्दभ और रोरवती गाय गा रहा है, अरे गधा गा रहा है, तो अगर उसका सुरीला आवाज नहीं हुआ तो अब देखिए कितने कितने अर्थ हो जा रहे हैं। तो अगर कन्वेंशन मानिएगा तो इन सारे अर्थों की व्याख्या कैसे होगी, ठीक ना। एक अर्थ तो होना चाहिए मुख्य, गधा का गधा,
और जो गधे अर्थ को के लिए जो शब्द है, जो वही नहीं, इन अर्थों से भी उसका संबंध होता है, और हम इन अर्थों को कन्वेंशन से जानते हैं, और कन्वेंशन भी कई लेवल का होता है, ठीक ना। एक लेवल का कन्वेंशन नहीं होता, एक लेवल का कन्वेंशन पांच पांच बरस तक होता है, 5 बरस के बाद दूसरे लेवल का भी शुरू हो जाता है, और 10 बरस के बाद और आप बहुत विद्वान हो गए तो उसका बहुत सारे अर्थों के साथ कन्वेंशन हो जाता है, लेकिन सारे अर्थों के साथ उस शब्द का संबंध होता है। अब उसका डिवीजन किया गया है भरतहरि के द्वारा, मुख्य अर्थ जो आपको प्रसिद्धि से जिसके लिए शब्द प्रयोग होता है, ठीक ना, उसकी वास्तविक माने योग्यता उसमें होती है, लेकिन अन्य अर्थों को भी योग्यता उसमें होती है जिस कन्वेंशन से हम जानते हैं। तो कैसे, वो मुख्य अर्थ जो है उनका आधार होगा, कई थियोरीज हैं जो आगे हम आपको बताएंगे, मुख्य अर्थ उसका आधार होगा। जैसे मान लीजिए कहते हैं कि गाय, तो गाय का मुख्य अर्थ हुआ भाई वो जानवर, टासना लंगुल ककुदखुर विषाणी नाम संप्रत्य बहुत ही सशब्द, जिससे एक टासना लांगुल पूछ खुर इन सब वाले जानवर के संप्रत्य माने बोध हो, वो गौ शब्द है। गौ शब्द में शब्द क्या है, वो संप्रत्यात्मक है। तो उस शब्द का जितने भी अर्थ में आप प्रयोग करते हैं सबसे संबंध होता है, मुख्य अर्थ वही रहेगा। अब गौ कहा तो गौ से उसका अर्थ हुआ, लेकिन गौ क्या है, उसमें एक लिंग है, एक वचन है, संख्या भी है, एक है कि अनेक है, ये सब का भी बोध होता है। इसके अतिरिक्त अगर उसको हम दूसरे अर्थ में प्रयोग करें, गौण अर्थ में प्रयोग करें, तो जो उसमें प्राइमरी गुण है, कुछ क्वालिटीज हैं, उसको लेकर के भी हम कह सकते हैं कि जिसको गौण अर्थ कहते हैं, इंटेंडेड मीनिंग, इंटेंडेड मीनिंग उसको सीधा अर्थ में कहते हैं, अरे गौ है ये, ठीक ना, सीधा अर्थ में कह सकते हैं कि ही इज टू इनोसेंट, एज इनोसेंट एज लाइक ए काउ, तो उसलिए भी हम गौ शब्द का प्रयोग करते हैं। गाय है बेचारा। दूसरा एक ये भी अर्थ में प्रयोग कर सकते हैं कि बहुत खाता है, ये गाय है ही, तो इस तरह से। लेकिन आप देखेंगे ये सारे जो अर्थ है, जो मुख्य अर्थ है गाय संप्रत्यात्मक, वो जाति रूप होता है, और सारे जो अर्थ हैं जिसको हम कहेंगे कि वो संकेत से जानते हैं, वृद्ध व्यवहार से जानते हैं, वो विशेष होते हैं, वो भी उसके अधीन होते हैं, जाति के अधीन। तो गौ सामान्य अर्थ है, उसमें जितना भी गुण क्वालिटी के हिसाब से आप अर्थ निकालते हैं वो सब उसमें जाति के अंतर्गत आते हैं, दे आर इनहेरेंट, ये लोग इनहेरेंस को मानते हैं, लेकिन मीमांसा लोग नहीं मानते हैं समवाय को संबंध, केवल न्याय मानता है और लोग मानते हैं मीमांसा, खास करके कुमारी प्रभाकर, ये लोग कुमारी नहीं मानते हैं, समवाय को संबंध नहीं मानते हैं। पूछ भी सकता है आप लोगों के कभी परीक्षा। अब ये स्थिति है कि अगर कन्वेंशन को न माना जाए शब्द और अर्थ के बीच में संबंध, और संबंध को योग्यता माना जाए, तो वो शब्द की योग्यता है, शब्द का रिलाटा है, अर्थ भी रिलाटा है, दोनों की बीच में संबंध को इसको हमने मान लिया। लेकिन कुछ संबंध तो हम ऐसे जानते हैं जो बाह्य नहीं है, कन्वेंशन तो उन्हीं से होगा, आंतरिक चीजें हैं उनमें भी तो संबंध होता है ना, बिना संबंध का कोई बोध नहीं होगा। यू कैनॉट नो एनीथिंग विदाउट बीइंग रिलेटेड टू योर कॉग्निशन, आप अपने ज्ञान से जोड़ के, अपने विचार से जोड़ के किसी चीज को कनेक्टेड नहीं पा सकते। तो यहाँ भर्तृहरि ने ये माना है। अब जिसे कहते हैं आप जा रहे हैं कुम्हार के यहाँ और कहते हैं कि भाई ये घड़ा बनाओ, तो ये व्यवहार आप कैसे करिएगा, ये तो बौद्ध अर्थ को लेकर के होगा। घड़ा आप बना नहीं है,
तो घड़ा बनाने का विषय कैसे होगा? बाहर में घड़ा बना नहीं है तो घड़ा बनाने का विषय कैसे होगा? मान लीजिए आप पैदा हुए और आप जाइए अब किसी ग्रामरियन से कहिए कि भाई अब मैं बोलना चाहता हूँ, मेरे लिए शब्द पैदा करो, ठीक ना? तो शब्द पैदा करो ये तो तब कहिएगा जब शब्द आपके पास रहेगा, तभी ना शब्द से कह पाइएगा। तो वो तो है नहीं, आप कह रहे हैं कि हमारे लिए शब्द बनाओ आप, तो इसका मतलब ये है कि वो जो आपके लिए शब्द बनाएगा आप शब्दहीन हैं। उसी तरह जब कुम्हार को कहते हैं कि आप घड़ा बनाओ, तो घड़ा तो बना नहीं है, लेकिन आप कह रहे हैं सामने नहीं है, बनना है उसको, तो अभी साध्य है वो, उसको बनना है। उस इस तरह के व्यवहार में साध्य और साधन का, क्रिया का संबंध कैसे होगा? क्रिया तो हमेशा जो, अथवा संबंध भी, संबंध तो हमेशा दो के बीच में होगा, लेकिन इसमें तो संबंध के लिए अभी घड़ा बना नहीं है और बनाने के लिए कह रहे हैं, ठीक ना? तो क्रिया और बनाने वाले काम में संबंध कैसे होगा, ठीक ना? या मिट्टी और घड़े में संबंध कैसे होगा? तो इनका कहना है कि जब हमने कहा कि घड़ा बनाओ, तो कुम्हार के दिमाग में घड़े का एक चित्र आया, ठीक ना? घड़े शब्द के सुनने से, ठीक ना? उस घड़े शब्द से को ही वो विषय बनाया और बनाने की प्रक्रिया से उसको बना दिया, ठीक ना? तो जो बनाने वाला है और जो घड़ा बनाया, उन दोनों के बीच में जो संबंध है वो बौद्ध अर्थ को लेकर के संभव है। अगर कन्वेंशन को लेंगे तो कन्वेंशन कैसे होगा? कैसे आप दिखा सकते हैं जो उन चीज को जो पैदा ही नहीं हुआ है, दैट विच इज नॉट एट प्रोड्यूस, दैट विच नीड्स टू बी प्रोड्यूस्ड, उसमें रिलेशन कैसे होगा? उसमें रिलेशन नहीं होगा, वो तो प्रोड्यूस नहीं हुआ है। दो चीजें जो प्रोड्यूस नहीं हुए हैं उनमें रिलेशन की बात कैसे होगी? तो इसमें तो भाई बनाने की क्रिया भी अभी नहीं हुई है और घड़ा भी नहीं बना हुआ है। कहते हैं घड़ा बनाओ, तो दोनों के बीच में रिलेशन कैसे होगा? तो जो बौद्ध अर्थ है बनाने की क्रिया और बनाना, घड़ा बनाना, इन दोनों में जो घड़े सब जो बौद्ध अर्थ है, जो प्रकाशित हुआ दिमाग में, जो ज्ञान हुआ, वह ज्ञान ही घड़े का जो ज्ञान है वो विषय, घड़े बनाने का विषय बनता है, माने बनाने की क्रिया का विषय बन जाता है, ठीक ना? क्रिया और विषय जुड़े, और जब बन जाता है तो वो हमारे प्रत्यक्ष आदि का विषय बन जाता है। इस तरह से अगर कोई चीजें, कोई अर्थ माने की संकेत से ही बोध होता है, तब ये प्रॉब्लम आएगी कि जिन चीजों को हम संकेत नहीं कर सकते, वृद्ध व्यवहार नहीं दिखा के कर सकते, कन्वेंशन नहीं कर सकते, वो भी जुड़े रहते हैं विचार रूप में। जब से आप किताब पढ़ते हैं, तो किताब पढ़ते हैं तो मन में वो सब शब्द प्रकाशित होता है, उसका अर्थ भी जानते जाते हैं। तो अगर उस शब्द की योग्यता दिमाग में शब्द प्रकाशित न हो तो अर्थ प्रकाशित होगा। तो ये भर्तृहरि का कहना है कि किसी भी ज्ञान में, एक्टिव थियोरी है इनका, किसी भी ज्ञान में पहले शब्द अपना प्रकाश करेगा और उससे, उस शब्द से उसके अर्थ का प्रकाश होगा। कोई भी ऐसा अर्थ ये नहीं मानते जो शब्द से प्रकाशित न हो। इसका मतलब ये कि सारी का सारा अर्थ और शब्द दोनों इंटेलिजिबल बींग है, और इसको आप कह सकते हैं कि ये संबित सत्य है जो हमारे बुद्धि को, जिसको हम जान सकते हैं। तो इनका कहना है कि हमारी बुद्धि केवल दो चीजों को जान सकती है, तीसरी चीज को नहीं, शब्द और उसके अर्थ को। अब जैसे मान लीजिए कि टेबल हमारे सामने आंख का विषय है, हम प्रत्यक्ष करते हैं, कह सकते हैं कि हम प्रत्यक्ष से जानते हैं, कहते हैं ठीक है आप प्रत्यक्ष से संवेदना लेते हैं, लेकिन जब तक कुर्सी शब्द प्रकाशित नहीं होगा उसका अर्थ नहीं होगा, क्योंकि कोई भी ज्ञान बिना शब्द के नहीं होगा। तो यह कैसे होता है? शब्द अपना प्रकाश करता है, यह कैसे करता है? अपनी योग्यता से। सारा का सारा जो आपका रीडिंग, राइटिंग, ट्रांसलेटिंग, एनालिसिस, इसीलिए पॉसिबल हो पाता है। एक दो उदाहरण देके हम समझाएंगे।
शब्द का अर्थ व्यक्त करने की योग्यता ही शब्द और अर्थ में संबंध है। अब एक दो उदाहरण देते हैं। जैसे मान लीजिए कि हमारे सामने प्रोफेसर साहब ने दे दिया जापानी में कोई शब्द लिख करके, आई डू नॉट नो जापानी, तो हम कैसे ट्रांसलेट करेंगे? भाई चीज तो दिया हुआ है और कन्वेंशन भी उन्होंने करा दिया कि जापानी में है, लेट इट ट्रांसलेट इनटू हिंदी, हिंदी से भी हमारा कन्वेंशन है, उन्होंने कन्वेंशन जापानी को कहा के करा दिया, बट आई कैन नॉट ट्रांसलेट। क्यों नहीं कि हम उसको अनुदित कर सकते, चाइनीज में है, रशियन में है, अरबी में है, हाउ कैन आई ट्रांसलेट? हम उसको उसी भाषा में ट्रांसलेट कर सकते हैं, किसी भी भाषा में ट्रांसलेट कर सकते हैं जिसको हम जानते हैं, जब उसका अर्थ पहले प्रकाशित हो जाए। अगर हिंदी में ही अर्थ प्रकाशित हो गया, ठीक ना, कि इसका अर्थ है मैं, आप बोल रहे हैं, आप बोलना बंद कीजिए, कुछ अर्थ होगा जापानी में, देन आई कैन ट्रांसलेट इन सो मेनी वेज, अरे भाई बोलना बंद कीजिए, स्टॉप लेक्चरिंग, स्टॉप टॉकिंग एंड सो मेनी डिफरेंट वे आई कैन ट्रांसलेट। उर्दू में भी ट्रांसलेट कर सकते हैं। तो इसका मतलब कि बौद्ध अर्थ और शब्द को जब आप बोधमूलक समस्या संबंध को मानेंगे तो मानना पड़ेगा कि शब्द अपना प्रकाश करता है और अर्थ का प्रकाश उसी से होता है, और शब्द और अर्थ में संबंध उसकी नित्य योग्यता होती है, जैसे आंख की देखने इंद्रियों की अपनी योग्यता है, लेकिन ज्ञान की योग्यता शब्द में होती है। इंद्रियों से आप प्रत्यक्ष करते हैं, अनुमान करते हैं, सब करते हैं, किंतु इनके यहाँ यह है कि जब तक कोई वस्तु को आप प्रत्यक्ष करते हैं उसमें शब्द नहीं लगेगा तब तक, यहाँ तक कि बौद्धों को भी ये कहना पड़ा कि भाई आप प्रत्यक्ष तो करते हैं लेकिन उस तरह की चीजों को आप कुर्सी कहते आ रहे हैं, इस अनुमान से आप उसको जानते हैं, ठीक ना, प्रत्यक्ष तो आप आंख से करते हैं लेकिन बिना अनुमान के आप कुर्सी को नहीं जानते हैं। हम कहते हैं अनुमान भी कर लो, किंतु शब्द न लगा रहे तो अनुमान चलेगा? तो हर ज्ञान हर विचार शब्द पूर्वक होता है, और शब्द पूर्वक इसलिए होता है क्योंकि शब्द से अभिन्न रूप से उसका अर्थ प्रकाशित होता है, और व्याकरण में या फिलॉसफर के लिए अर्थ वही है जो शब्दों से आपके दिमाग में प्रकाशित हो। कोई मिस्टीरियस कहे कि हम बहुत बड़े ज्ञानी हैं तो आप दार्शनिकों के लिए क्या मतलब, वो तो जो बोलेंगे उसमें क्या किस स्तर का ज्ञान दे रहे हैं उसी से ना आप जानिएगा कि इनका स्तर क्या है, ये सही ज्ञानी है कि नहीं है। ताकि केवल कहें ये तो भगवान की तरह है तो कहने से आप थोड़े मान लेंगे, आप तो दार्शनिक हैं, हाँ, आप ये देखेंगे कि ये जो बोल रहे हैं और जो इनके बारे में कहा जा रहा है दोनों में क्या संबंध है, ठीक ना, तो शब्द से होगा, जो बोलेंगे उसी से आप जानेंगे कि हाँ ये ज्ञानी है, ठीक ना, नहीं उल जुल कुछ बोलेंगे तो आप जान जाएंगे कि ये मूर्ख है। तो इस तरह से जितने भी पठने ट्रांसलेशन का या अनुवादे है, अगर हम माने कि कन्वेंशन से जानते हैं तो एक सवाल सबसे बड़ा ये उठेगा कि हम भाषा से भाषा का विश्लेषण भी करते हैं, अर्थ का भी विश्लेषण करते हैं। जैसे लिंग्विस्ट लोग हैं, दे एनालाइज लैंग्वेज बाई लैंग्वेज, आप भाषा से ही भाषा का विश्लेषण करते हैं। अब अगर अर्थ को अलग माने, भाषा से अलग माने और अर्थ को कन्वेंशन से जोड़े तो प्रॉब्लम होगी। प्रॉब्लम ये होगी, पहली बात ये कि आप तो विश्लेषण कर रहे हैं भाषा का, और अर्थ जो भाषा से परे है उसे कह रहे हैं कि मैं अर्थ का विश्लेषण करता हूं, ये तो बात गड़बड़ है ना, कि आप देख रहे हैं चींटी और कह रहे हैं हाथी। आप तो शब्द का विश्लेषण, शब्दों से भाषा का विश्लेषण कर रहे हैं और कह रहे हैं कि अर्थ का विश्लेषण इससे हो रहा है। अब कैसे जुड़ा हुआ है, तो अब 10 तरह का सिद्धांत देंगे, कनेक्टेड, कनेक्ट, एक्सप्रेसर, एक्सप्रेसर, 10 तरह का सिद्धांत देंगे। लेकिन अगर यह मान लें कि शब्द में शक्ति है जो उसके अर्थ को व्यक्त करती है तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। बिना शब्द में योग्यता के न ज्ञान होगा, न अर्थ का प्रकाशन होगा, न इंद्रिया आदि से भी फल
फरक फरक चीजों का बोध होगा, हर बोध में शब्द लगा रहता है। अब यह है कि इस संबंध समुदेश के द्वारा दो बातें दिखाने की कोशिश की है कि अर्थ को मुख्य रख करके चिंतन मत कीजिए, डोंट पुट मीनिंग इन द सेंटर ऑफ योर थिंकिंग। आपको लैंग्वेज को देख अर्थ करना है, उससे अर्थ उसका चलता जाएगा। सो हियर इज प्राइमेसी ऑफ लैंग्वेज इफ यू एक्सेप्ट रिलेशन एज द फिटनेस ऑफ द लैंग्वेज। तो शब्द की प्राइमेसी है, शब्द क्या है, वो शक्ति है, जो उसकी योग्यता है वो शक्ति नहीं है, संबंध शक्ति नहीं है, योग्यता की भी शक्ति की भी शक्ति है, शक्ति नाम शक्ति, ठीक ना, योग्यता की भी योग्यता को शक्ति के रूप में लेना चाहिए। माने शब्द शक्ति है, शब्द की शक्ति के बारे में भी बहुत थियोरी है, एक तो लक्षण अभिधा और व्यंजना है, वो अलग थियोरी उसमें रहता है, लेकिन भरतेरी का सिद्धांत है कि शब्द ही शक्ति है, और उसमें शब्द में जो रहने वाली शक्ति योग्यता है वो उसकी शक्ति है, ठीक ना। तो योग्य शक्ति नाम अपनी शक्ति, शक्तियों की भी शक्ति है, ये शब्द ज्ञान के लिए शब्द की योग्यता है। इस तरह से उन्होंने यह दिखाया कि इन योर थिंकिंग, इन योर फिलोसॉफिकल एक्टिविटी, लैंग्वेज इज प्राइमरी, यू डू विद द लैंग्वेज, यू नो विद द लैंग्वेज, हाँ, और मीनिंग क्या होगा, मीनिंग होगा व्हाट द लैंग्वेज एक्सप्रेसेज इन योर माइंड, जिसको आप जानते हैं, यू कैन नो ओनली द लैंग्वेज एंड मीनिंग। आप कुर्सी शब्द जानते हैं, उसका अर्थ जानते हैं, उससे आप बाह्य वस्तु थोड़े घुस के दिमाग में ज्ञान पैदा कर देती है। तो एक तो ये हुआ, दूसरी एक जो बात कह रहे हैं वो अद्वैत को सिद्धि, अद्वैत के हिसाब से कर रहे हैं। संबंधों का भी अद्वैत आपने देख किया कि सारे शब्दों का जो योग्यता है उसी से ज्ञान होता है, और एक बात ज्ञान को भी लेकर अद्वैत की सिद्धि करते हैं, वो ये है कि जो वो फर्क करते हैं स्वयं ज्ञान में और ज्ञान के विषय में। तो ये जितनी भी चीजें लोक में है जो शब्दों के अर्थ हैं, वो ज्ञान के विषय हैं, जिसको हम इंद्रियों के माध्यम से जानते हैं या स्वयं भी जानते हैं, लेकिन वो ज्ञान के विषय हैं। तो ज्ञान के विषय से ही ज्ञान सीमित नहीं है, क्यों, क्योंकि जो ज्ञान का विषय है उससे ज्ञान अलग है। और इसको सिद्ध करने के लिए वो कहते हैं कि ज्ञान के विषय में अदरनेस होता है, परत्व होता है, वो दूसरे ज्ञान का भी विषय हो सकता है, लेकिन ज्ञान जो हुआ वो तत्क्षण होगा, वर्तमान में होगा, और दूसरे ज्ञान का विषय नहीं होगा। कोई भी ज्ञान भूत या भविष्य का भी वर्तमान में ही होता है, प्रकाशित होता है। इस तरह से वो संबंध समुदेश के द्वारा भाषा की महत्ता को बताते हैं, और ये बताते हैं कि फिलोसफर्स का काम भाषा को प्राइमेसी दे करके उससे जो अर्थ निकलते हैं उसको स्पष्ट करना है। सब काम तो फिलोसफर का नहीं है, लेकिन फिलोसफर जब फिलोसफी करता है तो उसका संबंध भाषा और अर्थ से है। इन्हीं सब कुछ बातों से बहुत सारे डिटेल है, लेकिन अब मुझे लगता है कि मैं जाति करूंगा आप लोगों के साथ, और जो हमारे चेयरमैन हैं वो बड़े विद्वान हैं, वो भी कुछ बोलेंगे, और गेस्ट ऑफ ऑनर भी हैं, फिर हमारे अध्यक्ष जी भी हैं, बहुत सारे लोग हमारे प्रश्न भी पूछेंगे। सबको नमस्कार। Thank you so much, sir, for your wonderful talk and comprehensive perspective regarding sambandh has been presented in your lecture, sir. So, thank you so much. Now, the session is open for discussion. May I ask?
मायसेल्फ दिवाकर मौर्य, पीएचडी रिसर्च स्कॉलर. सर, भर्तृहरि जी के वाक्य पदिया पर जो आपका विवेचन था वो बहुत ही अच्छा था सर, लेकिन मेरा प्रश्न ये है कि क्या शब्द की जगह हम विचार, और जहां सर ने अलग अलग जगह पर कन्वेंशन का इस्तेमाल किया है, क्या वहां संक्रमण का इस्तेमाल कर सकते हैं, विचार और संक्रमण? क्योंकि प्रायः ये देखा गया है कि इतिहास में विचार बहुत आगे चलते रहे और पूरा विश्व उसके पीछे चलता रहा, चाहे वो कार्ल मार्क्स रहा हो, चाहे वो हिटलर रहा हो. अब हम उदाहरण के तौर पे अगर स्वामी विवेकानंद को ही देख लें, तो शिकागो में जो उन्होंने लेक्चर दिया है उसमें, अब उसमें वो जो सुनने वाले थे वो अमेरिकी लोग थे, तो जो विचार है उनका वो आज भी लोगों को मोटिवेट कर रहा है. तो अब ये विचार है और उसका संक्रमण हुआ, और आज भी अगर आप स्वामी विवेकानंद की तस्वीर देखें तो उनके पूरे विचार हमारे अंदर आत्मनिहित हो जाते हैं. तो इसके पीछे क्या वजह है? मेरा मूल प्रश्न यही है कि क्या शब्द की जगह विचार को रख करके और कन्वेंशन का रिलेशन का जो आपने बात किया उसकी जगह संक्रमण को रख के समझा जा सकता है, क्योंकि शास्त्रों और पुराणों में भी ये बात है कि शब्द में मंत्र बनने की शक्ति है. अगर मैं सही हूं तो कृपया जो है स्पष्ट करें. धन्यवाद. नहीं सर, सर उसी पे जी जी एक बात तो मैं बहुत अच्छा मानूंगा कि आपने पूछा. दो तरह के पूरे आज तक के इतिहास में दो तरह के सिद्धांत हैं विचार को लेकर. एक विचार है कि विचार अलग है और शब्द अलग है. तो विचार प्राइमरी है और वो जब मुख्य है, और जब वो विचार आता है तो उसको बोलने के लिए एक व्हीकल के रूप में लैंग्वेज का काम लिया जाता है. तो लैंग्वेज इज टूल टू कम्युनिकेट द मीनिंग, मीनिंग प्राइमरी. तो वेस्ट में जितने भी थियोरीज हैं वो यही मानते हैं कि विचार पहले है, वही मूल है, दैट इज प्राइमरी, और लैंग्वेज जो है केवल टूल है बाय विच वी कन्वे दी दैट थॉट आइडिया. लेकिन ये जो भर्तृहरि हैं उनका सिद्धांत है कि कोई भी विचार बताइए जो शब्द के बिना हो, जिसमें शब्द ना लगा हो. है कोई? उनका एक वो बड़ा बढ़िया लोग कोट करते हैं, दूसरे लोग भी, 980 प्रतिजाति हैं, जानते होंगे, 980 प्रत्यो लोग के या शब्दानुगमा देते अनुबुद्धमिव ज्ञानम सर्वम शब्दे न भाषते. कोई भी ऐसा विचार नहीं है, ज्ञान नहीं है, संप्रत्यय नहीं है जो शब्द के बिना प्रकाशित हो जाए. शब्द जरूर लगा रहे, इन्फ्यूज करता है शब्द ज्ञान को, ठीक ना. तो आपका कोई भी ज्ञान ऐसा नहीं है जो लैंग्वेज से इन्फ्यूज न हो, शब्द से इन्फ्यूज न हो, ठीक ना. ये इनका सिद्धांत है. दूसरे लोग मानते हैं, वेस्ट के लोग, कि ऐसे भी विचार हैं जिनमें भाषा नहीं लगी रहती. आपके पास कोई ऐसा विचार है? कोई ऐसा विचार है जो बिना भाषा का हो? वो अब मोटिवेशन पर दूसरे दूसरे नंबर पर आते हैं, दैट इज ए डिफरेंट. देखिए मोटिवेशन की बात दूसरी है. देखिए, हम ये जो चीजें हैं शब्द और अर्थ का, ये सब केवल ड्राई सुख ज्ञान के लिए नहीं है, ये संस्कार उत्पन्न करते हैं, ठीक ना. भर्तृहरि लिखते हैं, सर्वा विद्या प्रतायन्ते ज्ञान संस्कार है तब. केवल आप ज्ञानी हो जाए इसके लिए नहीं, आप संस्कारी, तब दोनों मिल के वाइज बनेंगे आप, ठीक ना. तो जो पीछे के जितने शास्त्र हैं वो संस्कार होने से मूल्य भी बनते हैं, प्रेरणा भी देते हैं, ठीक ना. और इसीलिए आज तक उनका अनुसरण होता आ रहा है, सभी शिक्षाएं चल रही हैं, घर भी शिक्षा संस्थान बन चुका है, ठीक ना. तो इस तरह से आप मानिए कि वो तो प्रेरणा भी हैं और पथ प्रदर्शक भी हैं हमारे, ठीक ना. हमारे ज्ञान के माने इससे आगे हम सोच सकते हैं, उसके आधार भी हैं, ट्रेजर है, वो खजाना है, ठीक ना. तो वो प्रेरणा तो देंगे ही. अब ये जरूरी है कि आप जो
उस प्रेरणा को तरह तरह के आइडियोलॉजी आते हैं। अब हर आइडियोलॉजी को तो आप ले नहीं सकते, आप किसी एक को लेकर के आप फंसना नहीं चाहेंगे, इसलिए आपको एक विचारशील प्राणी बनाया गया है कि सबको जानो और तब जाके एक निष्कर्ष लो, किसी एक की उपासना से मत सटो, ठीक ना, क्योंकि वो कैप्टिव हो जाओगे, योर माइंड विल सीज टू फंक्शन प्रॉपरली, डोंट कीप योर माइंड कैप्टिव टू एनी वन आइडियोलॉजी, ये विचार चलेगा, ठीक है। आप उससे बड़ा दे दीजिएगा, ठीक। सर, आंशिक समानता के आधार पर जब आप मुख्य और गौण अर्थ बताए और इसके आधार पर जब हम योग्यता कौन सी महत्वपूर्ण है ये जब हम क्लासिफाई कर सकते हैं, लेकिन ऐसे शब्द जो बहुअर्थी या समानार्थी होते हैं उनकी योग्यता को कैसे डिसाइड करेंगे? को हम समानार्थी मानते हैं पर्यायवाची, उसमें भी भर्तृहरि कहेंगे तो उनका अलग अलग अर्थ होता है कन्वेंशन, ठीक ना, रिलेशन तो एक ही होगा, शब्द अपने जाति रूप होता है, तो शब्द में संबंध जो है जितने भी अर्थ होंगे उसके सब में जाएगा, लेकिन कन्वेंशनल उसका मीनिंग अलग अलग होता है, या आप कहिए कि हर शब्द का अलग अलग अर्थ है। जैसे मान लीजिए कि हम कहते हैं अग्नि, हम कहते हैं फायर, हम कहते हैं वाहनी, हम कहते हैं पुरोहित, सब पर्यायवाची हैं, ठीक ना, सब पर्यायवाची हैं, लेकिन सबका, भर्तृहरि कहते हैं सबका अलग अलग अर्थ है, सब विषमता को हटा के अर्थों की और जो समता है पदार्थ की उसी को लेके सबको हम आग कह देते हैं, लेकिन समझदार आदमी ऐसा नहीं कहता है। जैसे घड़े को घड़ा कहता है, लेकिन जो घड़ा पूजा आदि के लिए रखा जाता है उसको कलश कहता है, ठीक ना, और भी जो एडोर्न होता है सजावट। इसी तरह से अग्नि जब हम कहते हैं तो हमारा अर्थ होता है कि जिसमें डालने पर सब उसी के रूप का हो जाए, आग में जो भी डालिए, अग्नेय स्वाहा, जो करिए वो अपना रूप का बना देगा, सबको अग्नि की तरह तेज बना देगा, ठीक ना। तो पुरोहित जब हम कहते हैं अग्नि को तो पर्यायवाची है, लेकिन इसका अलग अर्थ है, अग्रे अग्रे हित पुरोहित, जो हर यज्ञ या अच्छे काम में आगे आगे प्लेस किया जाता है, पहले अग्नि जलाया जाता है ना, तो इसलिए उसको पुरोहित कहेंगे, ठीक ना, यज्ञ आदि काम में। जब बहनी कहते हैं तो तभी उसको बहनी कहेंगे जब वो देवताओं के लिए हमारी जो आहुति दी गई है उसको सूक्ष्म बना के वहन करेगा देवताओं के लिए, तब उसको बहनी कहेंगे। फायर जो है अंग्रेजी उसकी एक ही होती है, बहुत करेंगे तो डेकोरेटेड फायर क्या क्या कहेंगे, रिचुअल फायर ये सब कहेंगे, लेकिन उनके यहाँ ये अलग अलग नहीं है। दूसरा कहा कि बहुअर्थी, तो बहुअर्थी मैंने अभी जो उदाहरण दिया था गाय वाला, अब कह दिया ना कि गौ पठती, गाय पढ़ता है, कभी कभी तो गांव में भी कहते हैं अरे देखो गधा पढ़ रहा है, तो गधा का अर्थ गधे है, लेकिन वो जाति रूप है, उसमें बहुत गुण है, गधा क्यों कहा जाता है, अधिक खाता है, बोझा अधिक ढोता है, थोड़ा सुस्त होता है, और भी उसमें अपने अपने गुण है, मार खाने पर भी बर्दाश्त कर लेता है, इसमें से कोई भी गुण आया उस गुण को लेकर के गौ गधा शब्द का प्रयोग कर देते हैं, गौ शब्द का प्रयोग कर देते हैं। अब कोई बहुत बोझा ढो रहा है तो कह देंगे अरे बैल है, गौ है, वो प्राचीन संस्कृत में गाय और बैल के लिए अलग अलग शब्द नहीं है, बाद में बना गो द्वितीय हमारा बैल, लेकिन पहले गाय ही गौ ही था। तो जितने भी बहु अर्थ होते हैं उसका कारण है वो संबंध शब्द की योग्यता, शब्द योग्य है कि वो उसका कन्वेंशन आप कर लेंगे दूसरे दूसरे अर्थों के लिए, इसीलिए कभी कभी तो व्याकरण कह देते हैं सर्वे सर्वार्थवाचका, माने जिसका मुख्य अर्थ है उसका गौण अर्थ भी हो सकता है, जैसे कोई ग्वाला है
वो भी अर्थ हो जाएगा गाय का, गऊओं को चराने वाला। जैसे कोई ज्यादा खाने वाला है वो भी गऊ अर्थ हो सकता है, और गऊ का जो स्वाभाविक जो प्रसिद्ध अर्थ है वो भी हो सकता है। तो ये सब इसलिए हो रहा है कि गऊ का संबंध है और उसका कन्वेंशन प्राइमरी माने एक लेवल पर, दो लेवल पर, तीन लेवल पर और आपके विद्वान होने के लेवल पर अलग अलग ढंग से कन्वेंशन होता जाता है। इस तरह से वो व्याख्या करता है, ठीक है। तो सिनोनिमस हो या परोनिमस दोनों का उन्होंने इस तरह से व्याख्या किया, लेकिन शब्द अपनी योग्यता से ही वो अर्थ करता है, कन्वेंशन उसको बताता है। कन्वेंशन का काम है जैसे मान लीजिए कि आप देख रहे हैं, लेकिन अगर कोई नलिका लगा के देखिएगा तो जिसको देखेंगे वो ही दिखाई देगा, तो कन्वेंस दूसरी नलिका चश्मा है, चश्मा अगर काला लगाएंगे सब काला दिखाई देगा, हरा लगाएंगे तो हरा दिखाई देगा। तो कन्वेंशन एक शक्ति है जो एक नलिका की तरह काम करती है प्रत्यक्ष देखने का। तो अर्थ को निर्धारित करने, अर्थ को विशेष अर्थ में प्रयोग करने का ये एक नलिका की तरह होता है कन्वेंशन शक्ति। ये लिमिट करता है संबंध को, माने इट इज द लिमिटेड ऑफ द रिलेशन, इस अर्थ में भी है, इस अर्थ में भी है, इस अर्थ में। लेकिन कन्वेंशन जो है वो रिलेशन नहीं है, रिलेशन के आधार पर ही वो लिमिट करता है कि अधिक खाने वाले के लिए हम प्रयोग कर रहे हैं गाय शब्द का अर्थ या आलसी के अर्थ में प्रयोग कर रहे हैं, ये लिमिट कर रहा है कन्वेंशन रिलेशन को, ठीक ना। तो रिलेशन इज देयर एज द नेचुरल फिटनेस ऑफ द लैंग्वेज एंड कन्वेंशन वर्क्स लाइक ए ट्यूब by which we perceive the particular things or by the spectacles, different color of the spectacles, chasma through which we can see the objects differently. So, ये है convention का काम, but relation को लेके ही convention। यहाँ ही नहीं, कार्य कारण संबंध भी बिना relation का नहीं होगा। आप देखिए, अगर कोई कार्य और कारण होगा, ये आप जब जानेंगे, तो संबंध पहले लगेगा कारण शब्द में, उसको लेके ही कि कार्य का कारण होगा। अगर कोई चीज को कार्य कहते हैं तो उसमें योग्यता है कि वो कारण से उत्पन्न हुआ है, ठीक ना। तो कारण उसका होगा, कारण से उत्पन्न अर्थ होगा, और अगर कोई कारण है तो इसलिए कारण है कि वो कार्य को उत्पन्न किया, ठीक ना। अब कोई चीज है और उसने किसी चीज को उत्पन्न नहीं किया तो आप कारण नहीं कर सकते हैं। भरती ने बड़ा अच्छा उदाहरण दिया है दंडी का। कोई आदमी को दंडी आप कहते हैं तो कब कहते हैं, जब वो दंड धारण करता है, लेकिन जब दंड नहीं धारण करता है तो आप दंडी कहेंगे नहीं करेंगे। तो करते हैं आप, ये दंडी स्वामी है, दंडी स्वामी है, जबकि दंड उन्होंने रख दिया है, धारण नहीं किया है। इस तरह से शब्द का अर्थ जो है वो फिटनेस है, जिससे दंड भी अर्थबोध होता है दंड को लिए हुए आदमी के लिए, और दंड को न रखने वाले आदमी के लिए भी दंडी स्वामी, दंडी शब्द प्रयोग। मुझे लगता है कि स्पष्ट हो गया। नाउ आई वुड लाइक टू इनवाइट रेस्पेक्टेड गेस्ट ऑफ ऑनर। रेस्पेक्टेड गेस्ट ऑफ ऑनर डॉक्टर केवल नायक सर, सर प्लीज। Shivendra Vikram Singh. Yes, ma'am. Am I audible? Yeah, you are audible. Actually, I have invited a guest of honor. No issues, ma'am. I'll take my way. I'll hold. Now, I would like to invite to respected guest of honor, Dr. Kevin Max, sir. Sir, please. Yes. Om Sahana Vavatu, Sahano Bhunaktu, Sahaviryam Karvavahai, Tejasvina Vadhitamastu, Mavidvishavahai. Respected the head department of philosophy and religion, Banaras Hindu University, Professor Anand Mishra, respected chairman of the program, Professor Raghunath Ghosh,
former professor and head Department of Philosophy, University of North Bengal, Darjeeling. Respected our esteemed professor, Devendranath Tiwari, former professor and head Department of Philosophy and Religion, BHU, Banarasi. And today's convener, Dr. Kalpana Yadav, assistant professor, Department of Philosophy and Religion, BHU. Academics, research scholars, research students, guests, greetings from Mauritius, Namo Nama. And I am very thankful for the honors and invitation for today's special lecture on Sambandha Samudesha or of Vakya Padiya. So what I'll have to be very brief with my views, and after listening to Professor, it has been a great experience to listen to him, and he's very knowledgeable. And I would like only to add a few points to what I have to address the audience today. So as a matter of fact, no cognition, communication, and hence philosophization is possible without acknowledging the relation between language and its meaning. The aim of communication is to communicate a meaning. We primarily take notice only of the meaning, while the cognition of the real form of the language support and its relation with the meaning are left out as secondary. Knowledge is knowledge intertwined with language is what Bhartihari elucidated with great conviction. The relation between a language and its meaning is the central problem of philosophy of language. There has been discussion between the cognitive and logical analysis of the problem of relation made by Bhartihari in the third part of Vakya Padiya. The logical analysis of a concept necessarily requires the mention of the cognitive situation in which it is cognized. For Bhartihari, knowledge is knowledge of an object, gyeya, though knowledge itself is not an object. As language is expressor and expresses the objects non-differently, the objects of knowledge by language are both the sphort and its meaning, pratibha, revealed non-differently by it. Language cannot reveal meaning if meaning is not related with it or if it is not fit to reveal by nature. Thus, the cognition of meaning inevitable by language implies the relation between the two as a prerequisite of cognition expressed by language, because knowledge is not relational, but foundational. It is the awareness of the objects, beings revealed by language in the mind, and is awareness itself. What I have to say today, it has been a great opportunity to listen to Professor, and he has been to Mauritius as the ICCR chair. And I have, as Professor Anand Mishra rightly pointed out, we have been working together. And I express my high regards to my revered Professor Devendranath Tiwari, who shaped me and made me whatever I am today. And I'm very thankful for the honors you have conferred to me by inviting me for this program. And I would like to hear other speakers, especially Professor Raghunath Ghosh. Thank you. Thank you so much, sir. Our invite. Our convener is here. Thank you so much, sir. Now I would like to invite Professor Raghunath, who is the president of the seminar. Sir, please preside the seminar. Hello. So, good afternoon to all of you.
I am very much grateful to the Department of Philosophy, Banaras Hindu University, for inviting me to preside over the session. I am grateful to Professor Tiwari, who is the main speaker of this session today. Professor Kewalji has come from Mauritius, so I am impressed by hearing him, and also other friends who are here, Gangadharji and others. So I am grateful to all of you, and for the presidential speech, I would like to tell most of the things are told by Professor Tiwari. And the regarding sambandha, a relation, there is a problem. Problem means ye sambandha jo hai, iska baare mein bahut sari o jo tantra math o bahut sari hai. Aap nyay mein ek tarah ka sambandh hota hai. उसके बारे में हमारा तिवारी साहब ने कहा कि ये संबंध कभी प्रत्यक्ष नहीं है, क्योंकि ये संबंध को आप देख नहीं सकते. आप देख नहीं सकते, इसीलिए ये ट्रूथ फॉल्सिटी डिटरमिन करना बहुत प्रॉब्लम है. इसीलिए इट इज रिलेशन, but it is sensely related, not known through acquaintance as told by Russell. यहाँ पर acquaintance नहीं है, लेकिन आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर कोई भी संबंध रहता है. तो इसीलिए तो हमारा नंबर न्याय में कहता है कि विषयता जो है, objecthood, कंटेंटनेस, ये तीन तरह का होता है, थ्री टाइप्स. विशेषता निष्ठ है, विशेषणता निष्ठ है, और संसर्गता है. और संसर्गता निष्ठ विषयता अब जब घटो ये कहेंगे, तो पहले घट आते हैं, घटो तो आते हैं, उसके बीच संबंध भी समवाय आ जाते हैं. तो घट अगर कह देते हैं तो वो हो गया रिलेटम नंबर वन. घटतम कहें तो रिलेटम नंबर टू. दोनों का बीच में जो संसर्गता आते हैं, रिलेशन, वो है संसर्गता रूप विषयता. तो विषयता नंबर थ्री. तो हम लोग वेस्टर्न में ये एक्सप्रेस करते हैं ए आर बी, ए इज रिलेटेड टू बी. रिलेशन कैसे है? रिलेशन ए सेंसी सेंसली रिलेटेड, हम देख नहीं सकते. तो धर्म कीर्ति ने इसीलिए सवाल उठाया कि अगर आप देख नहीं सकते तो उनको आप संबंध स्वीकार कैसे करें? तो पारतंत्रं ही संबंध. सो डिपेंडेंट है. अगर ए और बी नहीं रहेंगे, घट और घटत नहीं रहेंगे, तो उनका समवाय जो संबंध, ये कभी भी हम लोग देख नहीं सकते. अगर देख नहीं सकती तो विषयता कैसे बनेगा? तो इसीलिए उनका प्रॉब्लम जो है, पारतंत्रं ही संबंध सिद्धे कथन भवेत. अगर आप मान लीजिए ए एंड बी आर देयर विदाउट रिलेशन, देन व्हाट इज द फंक्शन ऑफ रिलेशन? रिलेशन का कोई जरूरत नहीं है. अगर रिलेशन होगा, रिलेटम नहीं होगा, तब भी कॉन्ट्राडिक्शन आ जाएगा. रिलेशन कैसे हो गया? किसको जोड़ दिया उन्होंने जो आपको रिलेशन बनाया?
रिलेशन एक एक टर्म है जो रिलेट करते हैं. अगर रिलेटम नहीं है, रिलेशन है, तब भी प्रॉब्लम होगा. इसीलिए संबंध नास्ति तत्वता धर्मकीर्ति ने कहा है, संबंध रियली इट इज नॉट देयर. प्रोफेसर तिवारी ऑल्सो टोल्ड दैट इफ देयर इज ए समवाय एंड द्रव्य, द्रव्य गुणयो समवाय संबंध, द्रव्य एंड गुण बीच में एक समवाय आ गया, तो सेकेंड स्टेज जब होगा वो समवाय और गुण का साथ होगा. एक गुण और द्रव्य में समवाय है. दूसरा कोई कह सकते हैं कि समवाय और गुण में एक संबंध है, तो क्या संबंध होगा? तो समवाय अंतर होगा, उसका सिद्धि नहीं है. समवायस्य समवायांतरो न भवति, समवायस्तु आत्मस्थिति साश्रयो समवाय. कहिए अगर आप मान लीजिए संबंध है तो समवायांतर मानना होगा. समवायांतर अगर मान लेंगे तो समवाय सिद्धि नहीं होगा, समवायांतर सिद्धि नहीं होगा. इसीलिए उन्होंने कहा संबंध कुछ नहीं है, वो सेंसली रिलेटेड है, जिसको धर्मकीर्ति ने कल्पना कहा गया कि इसका कोई विषयता नहीं है, संसर्गता रूप विषयता नैयायिक ने कहा. लेकिन विषयता को कैच होल्ड करने के लिए हमारा कुछ नहीं है हाथ में, तो ये है कल्पना. संबंध नास्ति तत्व तो ये है. तो अभी ये तो पूर्व पक्ष आ गया, तो उन्होंने पूर्व पक्ष लेके भर्तृहरि ने कहा कि अगर इंद्रिय संबंध जो है विषय का साथ, और इंद्रिय संबंध होने से नित्य योग्यता आ जाता, शब्द अर्थ में एक नित्य योग्यता इटर्नल फिटनेस, वही है संबंध. संबंध अलग कुछ नहीं है, ये नित्य योग्यता ही संबंध. इसीलिए कहीं भी शब्द है वहां पर योग्यता भी है, तो वो संबंध बन जाते हैं. इसीलिए आकाश कुसुम का भी मीनिंग है नित्य योग्यता है, इसका भी नित्य अर्थ है. तो वैयाकरण ने कहा है कि एशो बंध सुतो जाति ख पुष्पकृत शेखर कुर्म खीरो चय स्नात सशसिंग धनुर्धर. चार चीजों का नाम बोला बोल गया, जो सामने वाला जो व्यक्ति जा रहे हैं वो है बंधा सूतो. एशो बंधा सूतो जाति वो कैसे है? बहुत फैशनेबल है. ख पुष्प कृत शेखर उन्होंने एक मुकुट पहना है, मुकुट में कोई फ्लावर्स लगाना लगा हुआ है, वो फ्लावर्स है आकाश कुसुम. ख पुष्प कृत शेखर और क्या फैशनेबल है? ये स्नान करते हैं कुर्मों का दुग्ध से, क्रोकोडाइल्स का जो मिल्क होता है उससे स्नान करते हैं. कुर्मो खीरो चय स्नातो वो भी दुनिया में नहीं है. सशसृंगो धनुर्धरो ये व्यक्ति बहुत भी आर्चर है, क्योंकि उनको पास एक धनुर्वान है जो सशसृंग से बना हुआ है. नैयायिक लोग कहेंगे कि ये नॉनसेंसिकल है, इसमें कोई सेंस नहीं है. लेकिन भर्तृहरि कहेंगे शब्द तो है, आकाश है, कुसुम भी है, आकाश का भी मीनिंग है,
कुसुम का भी मीनिंग है, बंधा का भी मीनिंग है, पुत्रों का भी मीनिंग है, तो उनका तो मीनिंग है, नित्य योग्यता है, तो इनका नित्य अर्थ हो सकते हैं। इसीलिए हम लोग कन्वेंशन से वो शक्ति मान लेते हैं। हम लोग किसी को, कोई बच्चा को कहें तुम पुरुष सिंह हो, लायन लाइक मैन, ही विल बी वेरी हैप्पी। हाँ, लायन लाइक मैन। अगर उनको भेड़ा बोल देता यू आर शिप लाइक मैन, तो उनका क्रोध आ जाता। तो ये जो है क्रोध का कोई तो कारण नहीं, खुश होने का भी कोई कारण नहीं, कि ये है अनर्थक शब्द, मीनिंगलेस है। लेकिन भर्तृहरि कहेंगे कि मीनिंगलेस नहीं है, शब्दों जहाँ पर हैं उनका मीनिंग होना ही होना चाहिए। अगर बंधा का मीनिंग है, पुत्रों का भी मीनिंग है, जब समस्त पद बना देते हैं बंधा पुत्रों, तो प्रॉब्लम आती, लेकिन मीनिंग होता है। वो मीनिंग क्या है? वो मीनिंग है कन्वेंशनल मीनिंग है। तो ऐसे जन्नो जनक, जन्नो होने का पहले जनकोत्व तो नहीं था, बाद में जनकोत्व आया है। हम लोग शिक्षक बनने का पहले शिक्षकोत्व तो मेरा पास नहीं थे, छात्रों पैदा करने का बाद हम लोग शिक्षक बन गया, पुत्र पैदा करने का बाद हम पिता बन गया। तो इन लोग ये जो शब्द हैं, ये जो जन्नो जनक संबंध है, पिता पुत्र संबंध है, ये है, ये संबंध बिगिनिंग से कभी नहीं होता, नॉन मैनिफेस्टेड अवस्थाएं में, अनवभक्त दशायां, वो हमारा पर शब्दों में रहते हैं, बाद में ये प्रकाशित होते हैं। तो बहुत अच्छा हमारा तिवारी जी ने कहा कि जो यहाँ पर कन्वेंशन जो है, ये कन्वेंशन का मीनिंग लेना चाहिए, लेकिन एक तरह का कन्वेंशन नहीं है, मल्टी लेवल कन्वेंशन है। एक कन्वेंशन किया है गर्धव बोलने से वो गाधा जैसे, डंकी जैसे बाच्यार्थों का मीनिंग होगा, फिर भी अगर कोई लक्षार्थ ले लेंगे, अलसता निर्बुद्धिता ऐसे अगर ले लेंगे, तो ये भी वो नित्य योग्यता से संबंध से जुड़े हुए हैं। वो गर्दब शब्दों से ये फिटनेस है, वो ये भी मीनिंग हम लोग को देते हैं। इसीलिए देर इज ए मल्टीपल कन्वेंशनल मीनिंग। मुख्यार्थ भी होता है, मुख्यार्थ छोड़ के भिन्न अर्थ भी होता है, अन्यार्थ भी होता है, ये योग्यता से होता है। ऐसे गौ, गौ क्या है? कोई मीनिंग है काउ, सिंपल मीनिंग, और एक इंटेंशनल मीनिंग है। क्या है गौ? जो काम करने वाले हैं, वो गौ जो कसन सहिष्णु है, ऐसे ऐसे बहुत सारी गौ शब्दों का अर्थ हो सकते हैं, जो इंटेंशनल, वो भी कन्वेंशन से जुड़े हुए हैं, लेकिन डायरेक्ट कन्वेंशन नहीं है, दूसरा लेवल का जो कन्वेंशन है। ये महाभाष्य से तिवारी जी ने लिया होगा कि पशपशा अन्निक में है, जो कुंभकार को अगर कोई जाके बोला तुम एक घट बनाओ, तो तब तो घट बनाए नहीं, तो कहां से घट आएगा? तो आइडिया में घट है। तो घट शब्दों का सुनने का बाद उसको कोई कन्वेंशन नहीं है, तब क्या है? वो घट प्रोड्यूस्ड होता है आइडिया से, प्रोड्यूस्ड होने का बाद उसको मीनिंग आ जाता है। तो घट बनाऊं, पहले तो घट नहीं था,
बनने का बाद घट आ गया, तो शब्द क्या है आपको पहले प्रकाश करते हैं, उनका जो फिटनेस योग्यता है बाद में उनका अर्थ प्रकाश करते हैं। विचार जो हम लोग का होता है वो भाषा का विश्लेषण पर होता है, वो भाषा का जब विश्लेषण करते हैं तो कन्वेंशन में नहीं होगा। आप देखिए दो उदाहरण हम ज्यादा देते हैं, जो तिवारी जी ने दिया है उनको अलग। एक है व्याघ्र जो शब्द है, बाघ टाइगर, ये व्याघ्र है टाइगर को हम लोग समझ लेते, लेकिन अगर कोई लिंग्विस्ट देखेंगे व्याघ्र मीनिंग क्या है, विशेषेनो जिघ्रति इति व्याघ्र, जो स्पेशल रूप से ग्रान ले रहे हैं वही है व्याघ्र। हम कन्वेंशन में ये मीनिंग कभी नहीं हम लोगों को मिलेगा। गौमेर डॉग, गौ किसको बोलते हैं जो सो रहा है, अरे गौ सेते, जो है गौमेर जो चलता फिरता है वो गौ। जैसे हम लोग करता है कि चलती का नाम गाड़ी, अरे गाड़ी जब खड़ा होता तब भी गाड़ी होता। तो ये जो है लिंग्विस्ट लोग जो बोलेंगे विषय, वो पुरोहित का बाद बोला था तिवारी साहब ने, जो सम्मुख में हित चिंता करता है पहले से वो पुरोहित है। लेकिन हम लोग अभी ये अर्थ नहीं लेते हैं, इसका सेकेंडरी मीनिंग, प्राइमरी योग्यता एक है सेकेंडरी भी एक है। तो शक्ति कहाँ है, वो शब्दों में भी है, लैंग्वेज वो जो आते हैं, मीनिंग जो आते हैं वो सब समय एक सेकेंडरी होते हैं। दो कंक्लूशन उन्होंने कहा बहुत अच्छा तरह से, एक है लैंग्वेज पहले शब्दों हैं उसके बाद योग्यता आ जाती, वही संबंध है उससे हम लोग का अर्थ मिल जाता, तो मीनिंग को हम लोग सेकेंडरी बोल देते हैं। योग्यता का साथ वो एकत्व को जोड़ दिया तिवारी साहब ने। देखिए हमारा जो बोलता है पहले वाला जो तरीका है, अनादि निधनंग ब्रह्म शब्द तत्तंग यदक्षरंग विवर्तते अर्थभावेन जगत प्रक्रिया यत, ये तो ब्रह्म शब्द ब्रह्म वादीन होते हैं ना भर्तृहरि, तो अद्वैत वेदांत में एक ही ब्रह्म है, यहाँ भी शब्द ब्रह्म भी एक है, इसीलिए शब्दों का जो फिटनेस है योग्यता ये भी एक है। ये अभी जो ज्ञान होता है वही उनका योग्यता है, अतीत में जो है उनका था भविष्य में ये नहीं होगा। तो पहले शब्द आ जाएगा उसके साथ योग्यता आ जाएगा उसके साथ हम लोग मीनिंग मिलता है। तो जो भी अर्थ होगा सभी संबंध रहित नहीं है, सभी संबद्ध अर्थ होते हैं। इसीलिए लास्ट में उन्होंने कहा सर्वे शब्दा सर्वार्थ वाचिका, ये बहुत अच्छा बात है, कोई भी वर्ड कोई भी मीनिंग बोल सकते हैं अगर आप प्रतिभा आपको रहेगा। हमारा केवल जी ने प्रतिभा का बात किए थे, लेकिन अगर प्रतिभा आपको होगा तो आप एक शब्द से बहुत सारी अर्थ आप निकाल सकते हैं। वो जैसे होड़ी के देखिया होड़ी होड़ी ते लुकाई, ये बंगाल में एक कविता है, होड़ी के देखिया होड़ी होड़ी ते लुकाई, होड़ी जो गर्त है जो होल है, होड़ी वो सांप है, होड़ी दूसरा और कोई एनिमल है। तो ये आप लोग कोई भी अर्थ दे सकते हैं अगर आपको योग्यता, प्रतिभा की योग्यता आपको पास। ये बहुत सुंदर आलोचना हम लोग ने सुन लिया,
बहुत हम अंतर से बधाई देते हैं प्रोफेसर तिवारी को और आप लोगों को सबको हमारा दिल से बहुत धन्यवाद अभिनंदन और कृतज्ञता दे रहे हैं कि क्यों आप मुझको ये सुनने का मौका दिया है। नमस्कार नमस्कार नमस्कार। थैंक यू सो मच सर फॉर योर कॉम्प्रिहेंसिव प्रेजेंटेशन रिमार्क्स। नाउ आई वुड लाइक टू कॉल अपॉन डॉक्टर नीति सिंह फॉर वोट ऑफ थैंक्स। प्लीज कम नीति जी। थैंक यू डॉक्टर कल्पना मैम। नमः सभाभ्यः सभापतिभ्यश्च नमो नमः। ऑनरेबल चेयरपर्सन प्रोफेसर रघुनाथ घोष सर, गेस्ट ऑफ ऑनर डॉक्टर केवल नाइक सर, स्पीकर ऑफ टुडेज लेक्चर प्रोफेसर दयंत तिवारी सर, हेड ऑफ द डिपार्टमेंट प्रोफेसर आनंद मिश्र सर, कन्वीनर ऑफ द प्रोग्राम डॉक्टर कल्पना यादव मैम, ऑल द रेस्पेक्टेड प्रोफेसर्स, colleagues, esteemed and distinguished scholars of different universities from various parts of the country and abroad. I'm Neeti Singh, assistant professor in the Department of Philosophy and Religion, Banaras Hindu University, Varanasi. And I'm delighted to have you all in this lecture today. So you all made this event so successful, which we are so grateful for. I would like to thank our speaker, Professor Tiwari sir, for his clear, candid, and informative lecture on Sambandh Samuddesh of Vakya Padiya. So you delivered your lecture smoothly and lucidly, for which you truly deserve our thanks and applaud. So we are grateful to you, sir. Thanks for taking out time for your own institution, even after your retirement. So thank you so much, sir. And I thank Dr. Keval Naik for coming among us as a guest of honor. So you accepted our invitation and gave your remarks, for which we are really thankful. Kindly accept our thanks, sir. And my heartfelt thanks goes to the president of session, Professor Raghunath Ghosh, who presided over the session and given his wonderful remarks in order to give us a more wider aspect of the subject. So we are privileged to have you, sir. And I thank you on the behalf of the whole department that you graciously accepted our invitation to the session. So thank you so much, sir. And I wanted to thank Professor Anand Mishra, sir, head of the department, for his all efforts he's making to carry this department forward in his able leadership. So we are blessed to have such a wonderful head. Thank you so much, sir, for everything you do for the department and its scholars. So I extend my thanks to many other professors and senior colleagues of mine, such as I would like to take a few names. Professor S.P. Pandey, sir, Professor Mukul Raj Mehta, sir, Professor R.K. Jha, sir, Professor S.C. Dubey, sir, Professor Durgesh Chaudhary, sir, and a few names are there on the screen. I would like to take their names. Dr. Archana Tripathi, ma'am, Professor D.A. Gangadhar, sir, and Professor Ganesh Prasad Das, sir, and Professor Krishnaiya, sir, and many others are there, so I'm unable to take all the names. But I would like to thank each and everyone, all the professors who are here with us, and our scholars and participants who raised important questions demanding further clarification. You all deserve a big applaud for your patient listening and active participation. I thank each and everyone on behalf of the department, and this department is truly honored and blessed with the gracious presence of all the esteemed scholars of philosophy. For technical and creative support, I thank Dr. Arvind Jaiswal and Digvijay Mishra ji.
So my thanks goes to all the office employees and students of this department too. So thank you. Thank you so much, one and all. Thanks. Over to you, ma'am. Thank you, and namaste. Thank you, Professor Ghosh. Thank you, Professor Ghosh. And my Guru Bhai, Ganesh Prasad Das. Thank you. Thank you, Gangadhar Ji. Thank you, Kewal Ji. Thank you, Ganesh Prasad Ji. Thank you, and others. Very good discussion. It was a very good permission of the chairman of the session and head of the department, I would like to stop here. Thank you so much to all of you for joining us today. Thank you. Namaste, Anand Ji. Namaste. Also, primarily concerned.